Okay. God bless you all. Prabhu aap sabko aashish de. And good to see you all again. Fir se aap sabko dekhkar acha lag raha hai. We thank the Lord for this wonderful gathering of all the ministers. Ye sabhi sevakon ki adbhut jo ekjut ko dekhkar jamaon ko dekhkar hum prabhu ko dhanyawad dete hain. We know we all each other. हम जानते हैं कि हम एक दूसरे को जानते हैं. Hallelujah. Hallelujah. Really we love you all. हम वास्तव में आप सबसे प्रेम करते हैं. Hallelujah. Hallelujah. Can we all together once say Hallelujah to the Lord? क्या हम एक साथ परमेश्वर के लिए Hallelujah कह सकते हैं? Hallelujah. Hallelujah. Yeah. It's a good time again to see and meet and you know fellowship around the table of the Lord. परमेश्वर के मेज के आसपास फिर से एक बार संगति करना मिलना बहुत अच्छी बात है. Let us start the meeting with a prayer. आइए प्रार्थना के साथ सभा को शुरू करते हैं. Let's all bow our heads. आइए हम अपने सिरों को झुकाएं. Hallelujah. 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 Glory, glory. Mahima, mahima. Glory to you, Lord. Mahima aapki ho, Prabhu. Lord, we thank you for each and everything. Prabhu, har ek baat ke liye hum aapko dhanyawad dete hain. Heavenly Father, we really love you, Lord. Hum sach mein aapse prem karte hain. And we also know that you are loving us so much. और ये बात हम भी जानते हैं कि आप हमसे बहुत प्रेम करते हैं. That's why you never left us, Lord. इसलिए आपने हमें कभी अकेला नहीं छोड़ा. And still you are with us in this field. और अब भी इस भूमि में आप हमारे साथ में हैं. When there is a war going on, Lord. जबकि युद्ध चल रहा है, प्रभु. Between the enemy and us. शत्रु और हमारे बीच. Yes, we believe, Lord, you are with us. हाँ, हम विश्वास करते प्रभु कि आप हमारे साथ हैं. And you are helping and blessing us to overcome the enemy. और शत्रु पर जय पाने के लिए आप हमारी मदद कर रहे हैं और हमें आशीषित कर रहे हैं. Thank you for the victorious times, Lord. ओ सारे विजयी समयों के लिए आपका धन्यवाद हो प्रभु. We thank you for this second international virtual conference, Lord. इस दूसरे अंतर्राष्ट्रीय वर्चुअल सम्मेलन के लिए प्रभु हम आपका धन्यवाद करते हैं. As we are trying to unite ourselves together, Lord. जैसे कि हम प्रयास कर रहे हैं कि हम एकत्र हो, सभी एकत्रित हो. We thank you for these meetings. हम इस सभा के लिए आपको धन्यवाद देते हैं.
so that we can have the fellowship around the table, around the word, and come into the unity. और इस परमेश्वर के मेज के आसपास हम और वचन के आसपास हम संगति कर सके और परमेश्वर की एकता में आ जाए. We thank you for each and every arrangement, Lord. और हर एक उस आयोजन के लिए हम आपका धन्यवाद करते हैं प्रभु. Lord, we commit ourselves into you. हम अपने आप को आपके आपको सौंपते हैं. Lord, take over all the interpreters. सारे अनुवादक को आपके अपने हाथों में ले ले. Take over all the technical things. जो तकनीकी चीजें हैं उनको भी अपने हाथों में ले ले. Take over all the back office, Lord. और जो पीछे पर्दे के पीछे जो काम कर रहे हैं उनको भी अपने हाथों में ले ले. And Lord, stretch forth your hand upon the speakers. और जो वक्ता है उन पर भी आपका हाथ उतरने पाए. Give us the victory once again through these meetings, Lord. इस भाव के जरिए फिर से एक बार हमें विजय दिए. Lord, we wanted to dispel or clear some misunderstandings among us. प्रभु हमारे बीच में जो गैर समझ है उन और कुछ मसले हैं उनको हम सुलझाना चाहते हैं, समझना चाहते हैं. And thank you for Lord filling us with the Spirit and taking us little forward. और आपकी आत्मा से भरने के लिए धन्यवाद प्रभु और थोड़ा आगे हमें लेने के लिए धन्यवाद. Thank you Lord for each and every pastor who's here. हम हर एक पास्टर के लिए जो यहाँ पर है उनके लिए धन्यवाद देते हैं. We thank you for each and everyone who is in the fivefold ministry, Lord. जो पांच प्रकार की सेवकाई में हर एक उन सभी के लिए हम प्रभु आपको धन्यवाद देते हैं. Lord, speak to each and everyone today. आज हर एक से प्रभु बातें कीजिए. Lord, strengthen each and every ministry today. आज हर एक सेवक को आप मजबूत कीजिए प्रभु. Lord, you know everything what we are trying to do. आप हर एक बात को जानते हैं जो हम करने चाह रहे प्रभु, करने का प्रयास कर रहा है. We are just trying to fulfill your will, Lord. हम आपकी मर्जी को पूरा करने का प्रयास कर रहे हैं. Lord, thank you for taking over all the meeting and blessing us. और सारी सभा को अपने संतुलन में रहने के लिए और हमें आशीषित करने के लिए धन्यवाद. Precious brothers are trying to connect on internet, Lord. बहुमूल्य भाई इस इंटरनेट से जुड़ने का प्रयास कर रहे हैं. Bless each and every participant who is trying to connect on internet, Lord. Give them the proper internet connection. हर एक सहभागी जो होना चाह रहे हैं उन सभी को प्रभु आप इंटरनेट कनेक्शन को दीजिएगा जिससे वो सहभागी हो सके. And let all the interpretations go in a proper way. और सारे अनुवाद भी एक सही रीति से आगे चले. Lord, we thank you for this wonderful platform. और इस अद्भुत इस प्लेटफॉर्म के लिए हम फिर से एक बार आपको धन्यवाद देते हैं. थैंक यू फॉर ब्लेसिंग अस लॉर्ड. हमें आशीष देने के लिए धन्यवाद प्रभु. इन जीसस नेम वी प्रे. यीशु के नाम में मांगते हैं. आमीन. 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 लेट अस ऑल से आमीन. आमीन. आइए हम सब आमीन कहें. हालेलुया. हालेलुया. Again, greetings to you all in the mighty name of our Lord and Savior Jesus Christ. फिर से एक बार महान उद्धारकर्ता हमारे प्रभु यीशु मसीह के नाम में आपको शुभकामनाएं. And love and greetings to the families and to the churches. और प्रेम और अभिवादन सभी परिवार और कलीसियाओं के लिए. We are praying for you all. हम सभी आपके लिए दुआ में याद करते हैं. And we love you all. और हम आपसे प्रेम करते हैं. And also we, the team, prayed again. और हम जो समूह टीम है फिर से एक बार प्रार्थना करती है. We prayed to the Lord, Lord, remove these misunderstandings among the ministers. प्रार्थना की प्रभु से कि प्रभु ये जो गैर समझ है सेवकों के बीच में इसको आप हटा दीजिए. There is so much confusion, Lord, in the ministry. बहुत सी उलझन है सेवकाई में प्रभु. Then Lord opened the door again. तब परमेश्वर ने फिर से एक बार दरवाजे को खोला. We are so much happy for that. और हम इस बात के लिए बहुत खुश हैं. God blessed us with some technology, with some ideas, with some spiritual things. परमेश्वर ने हमें आशीष दी.
कुछ तकनीकी चीज़ों से और कुछ ऐसी आइडिया से कि उससे इन सभी बातों से हमें आशीषित किया। And we, the team, thank the Lord for He has made us a healing unto the ministry. और हम जो टीम है हमने प्रभु को धन्यवाद दिया था क्योंकि उसने इस सेवकाई को आशीषित किया है, चंगाई दी है। We believe that when someone is sick, they need some medicine. और हम विश्वास करते हैं कि जब कोई बीमार होता है तो उसे दवाई की जरूरत होती है। And the body of Christ also a little bit sick. Because और of the all परमेश्वर की false देह doctrines and all the misunderstandings. झूठे सिद्धांत और गैर समझ के कारण थोड़ी सी बीमार है। But for sure, there is a prescription given by the prophet. लेकिन निश्चित तौर पर नबी के द्वारा दिया हुआ लिखित रूप से एक प्रिस्क्रिप्शन है, There is a medicine. वहां एक दवाई उसने लिख कर रखी है। The only reason the misunderstandings and the false doctrines is we are not taking the medicine. और जो वजह जो है कि बीमारी है क्योंकि हम जो लिखी हुई दवाई है उसको नहीं ले रहे हैं। Hallelujah. हालेलुया। And we thank the Lord this in this end time he has made us a medicine or a healing unto the body of Christ. और हम इस अंत समय में प्रभु को धन्यवाद देते कि उसने हमें दवाई बनाई है कि चंगाई परमेश्वर के देह को मिल सके। और And we hope that the Lord will remove all the misunderstandings and he will re-establish or he will give us proper हम order of आशा the करते five-fold हैं ministry. कि परमेश्वर इस सारी गैर समझ को निकालेगा और जो सही तरीका है पांच प्रकार की सेवकाई का उसके प्रबंध को हमें देगा। I don't want to take so much time, but I want to read a verse from the Bible and I want to give time to the speaker. मैं ज़्यादा समय नहीं लेने चाहता हूँ लेकिन पवित्र शास्त्र से एक वचन पढ़ना चाहता हूँ और बाकी समय वक्ता के लिए सौंपना चाहता हूँ। Let's all turn our Bibles to Jeremiah chapter 3, verse 15. आइए हम सभी कोई अपने पवित्र शास्त्र से इर्मिया की किताब को निकालें। Jeremiah chapter 3, verse इर्मिया की 15. तीसरा अध्याय और उसके 15 पद को। And I will give you pastors according to my heart, which shall feed you with knowledge and understanding. मैं तुम्हें अपने मन के अनुकूल चरवाहे दूंगा जो ज्ञान और बुद्धि से तुम्हें चराएंगे। So the pastors or the fivefold ministry must be according to the mind of God. तो चरवाहे जो है पांच प्रकार की सेवकाई में वे परमेश्वर के मन के अनुसार होने चाहिए, According to his heart's desire. उसके परमेश्वर के हृदय की इच्छा के अनुसार होने चाहिए। When I was talking to the speaker of the day, और आज जब मैं जो आज के जो वक्ता है उनसे बातें कर रहा था, he told me, brother, I am happy to follow the leading of the spirit. उसने कहा मैं बहुत आनंदित हूँ वो आत्मा की अगुवाई को पाने के लिए। I said, glory and glory for that. Amen. मैंने कहा महिमा और महिमा भाई। But Malcolm one told me, brother, I am happy to follow the leading of the spirit. उस भाई मेलकम ने कहा कि मैं पवित्र आत्मा की अगुवाई को पाने से बहुत ही आनंदित हूँ। So every church or the every pastor or the every everyone in the fivefold ministry, they must be according to the heart of our God. तो हर एक पांच प्रकार की सेवकाई में जितने भी सेवक हैं वो परमेश्वर के हृदय के इच्छा के अनुसार होनी चाहिए। तो Jeremiah 12:10. यिर्मयाह की 12 अध्याय के 10 पद। After this, we will have a small chorus. Brother Aaron George will sing a song for us, and we'll go into the worship before we go into the word. और इसके बाद भाई अरुण जॉर्ज एक गीत गाएंगे और हम आराधना करके उसके बाद हम वचन के लिए समय देंगे। I'm reading from Jeremiah chapter 12:10. मैं यिर्मयाह की किताब 12:10 से पढ़ रहा हूँ। Many pastors have destroyed my vineyard. They have trodden my portion underfoot. They have made my pleasant portion a desolate wilderness. बहुत से चरवाहों ने मेरी दाख की बारी को बिगाड़ दिया, उन्होंने मेरे भाग को लताड़ा, वरन मेरे मनोहर भाग के खेत को सुनसान जंगल बना दिया है। Oh my, what a thing it is! क्या ही ये बात है?
we are seeing all these situations nowadays. हम सभी ऐसी स्थितियों को इन दिनों देख रहे हैं. The ministries are destroying the churches. ये सेवकाई जो है कलीसिया को तबाह कर रही है. May the Lord help us today. और हो सके हो कि आज प्रभु हमें सहायता करे. May the Lord help us to clear all the misunderstandings and go into the perfect order. और पर प्रभु इस वक्त हमारी मदद करे कि हम सही प्रबंध में आगे बढ़े. Hallelujah. Hallelujah. Let us all sit prayerfully. प्रार्थना के साथ हम सब कोई बैठे. Expecting something from the Lord. परमेश्वर से कुछ अपेक्षा पाने की इच्छा रखते हुए. We are not looking unto some men, but we look unto God who speak for us. हम किसी व्यक्ति को नहीं देख रहे, लेकिन हम उस परमेश्वर को देखते जो हमसे बातें करता है. He has a great and big table ready for us, and we are happy to be on the table this night. उसके पास एक बहुत बड़ी मेज है और वहाँ पर वो तैयार है और हम आज आनंदित हैं कि हम उस मेज पर पाए जाते हैं. Hallelujah. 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 And let's sing a song. Brother Arun George will lead us into the worship with a little song. भाई अरुण जॉर्ज जो है गीत के द्वारा हमें अगुवाई करे. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. प्रभु ने एक बार हमें फिर मौका दिया है हाउस की महिमा के लिए. हाउस के साथ प्रभु को महिमा देते हैं. Thank you.
Request Brother Chief and Sinde to pray for the message so that the Lord will come to us powerfully. Hallelujah. Amen. Brother, unmute yourself, Brother Stephen Sinde. Dear Heavenly Father, we thank you, we praise you for your grace, which thou hast bestowed upon our life, Lord Jesus Christ. And thank you for this wonderful occasion, Lord. Thou hast made an arrangement for all of us, which are joined on these meetings, Lord Jesus Christ.
that we may learn many things from your Bible. Father God, and we thank you, we praise you for the brethren, those who have just made their efforts to arrange these meetings. We pray that we'll bless all the meetings, Lord. Yes, Lord. And make use of your servants, Lord Jesus Christ. Yes, Lord. Help them, Lord Jesus Christ, that they may be a great help, yes, for all fivefold ministry. Yes, Lord. Father God, and speak through them, yes, to our hearts, Lord Jesus Christ. And if somebody's been in a confusion, take that confusion away, Lord Jesus Christ. Yes, Lord. Because without the fivefold ministry, the bride cannot be perfected. Yes, Lord. And we say thank you for the fivefold ministry also. Yes. First, we thank you for your prophet messenger, who is Thou hast sent that one. And your prophet told us, under that messenger's ministry, there will be a fivefold ministry. Yes, that fivefold ministry will take the same message, yes, and will take to the people. Yes. Father God, we pray that we'll bless these meetings, Lord, and make use of your servants for our spiritual benefit, that we may learn many things from them. Bless the organizers, bless the speaker, bless all the brothers and wherever they are being joined on this online. We commit the further time into Thine hand. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Thank you, Pastor Stephen Shinde. Thank you very much, brother. God bless you. And without any delay, I would like to introduce the speaker of the day. Precious brother from New Zealand. Very precious. Has the wonderful and tremendous experience in the field, missionary field. I love him so much for what he has done and what he's doing now. And we, the team, felt that he can explain everything perfectly because of the tremendous experience. I know him personally, and I heard about him, what he has done, everything. And he 100% he depends on the Spirit. And may the Lord bless us this evening time. And I invite and I request Brother Malkawana to come into the pulpit and deliver the message from the Lord. Praise the Lord, brethren. It's just a wonderful to be amongst you tonight. And, you know, I just want to thank the ministering brothers that organize these meetings for their confidence to allow us to come and speak. I know there's a lot of experienced brothers that have been in the field. But I just want to cover this topic from, you know, my own personal experiences from the field. And of course, also the things that the prophet has made real to us, tie those things back into the scripture. So, you know, the Lord has given us this avenue to have fellowship together.
I've visited many of your churches. And we just can't go through everybody to greet you personally, but I just wanted to thank Brother Samuel, Brother Roshan, our brother Stephen opened with a word of prayer, Pastor Mishra, all of these precious brothers that, you know, have got together and have a burden for the word to be clear amongst the ministry. Now, you know, I wouldn't approach this topic from a, you know, looking at false ministry and false teachers. Because I would prefer to look at the real dollar and if we know the real dollar real well, we'll know account of it because we study the real thing. These are things when Brother Branham was speaking about और भाई ब्रैनम ने जो है डॉलर जो है उसको जब उसके बारे में उन्होंने जब बताया और उसी बात को प्रभु के अनुग्रह से मैं बताना चाहता हूँ और परमेश्वर के वचन के द्वारा परमेश्वर के नबी ने जो कहा है उन कुछ विशेष बातों को लेने के द्वारा और परमेश्वर के अनुग्रह के द्वारा हम देखेंगे कि हम क्या कर सकते हैं। और फिर से एक बार सभी भाइयों को शालोम और प्रभु आप सबको आशीष दें। और ये बहुत ही अद्भुत बात है कि इस प्रकार की सहभागिता हमें मिली है और सभी अनुवादक भाइयों को धन्यवाद और प्रभु आपको आशीष दें। और बहुत से अनुवादक भाई स्वयं प्रचारक भी है और भाई मैनी पेरेल्टा उनके लिए विशेष जो बुधवार की जो सभा लेने वाले उनको भी बहुत बहुत धन्यवाद। इससे पहले कि हम शुरू करें मैं उत्पत्ति इसके पहले अध्याय से शुरू करना चाहता हूं और परमेश्वर ने जो है एक ऐसी पैटर्न को वहां पर रखा है जब वो पहले कलीसिया को ला रहा था और बेशक ये जो विषय है ये बड़ा विषय है पांच प्रकार की सेवकाई और ये बहुत बड़ा विषय है और मैं सारी बातों को नहीं ले पाऊंगा लेकिन इसमें से कुछ मुख्य बातों को आप लोग के सामने पेश करूंगा और कुछ बातों को आज देखेंगे और जो बची हुई बातों को हम कल फिर से देख लेंगे। और इससे पहले कि हम वचन में जाए हम अपने सरों को झुकाएं और प्रार्थना करें। अनुग्रहकारी प्रभु यीशु मसीह और जैसे कि हम आपकी उपस्थिति में आते हैं और मुझे याद स्मरण आता है जैसे आप आदम और हवा के साथ शाम के समय में उस आदम की वाटिका में सहभागिता किया करते थे और
और क्या ही ये अद्भुत सम्मेलन था जो हर शाम को हुआ करता था, और वो सौभाग्यता जो आपकी उन बच्चों के साथ थी। और हम धन्यवाद देते कि हम फिर से उस आदन की स्थिति में लौट रहे हैं, जहां पर आपका हर एक निकला हुआ वचन जो था वो बहुत अच्छा था, और फिर से उसी विश्वास की सभ्यता में लौट रहे हैं। और वो सौभाग्यता जो शाम के समय में हुआ करती थी, और हम फिर से वही सौभाग्यता उस नए यरूशलेम में करने जाने वाले हैं। मैं भरोसा करता हूं कि आपकी पवित्र आत्मा इस शाम को हमारी सौभाग्यता करने देगी, कि उसका स्वाद हमको पहले से चखा कि उस समय में कैसी आराधना वहां पर होने वाली है। और प्रभु, हम जो हर एक अशुद्ध आत्मा को बांधते हैं, जो कि आपके वचन में बाधा डालने के लिए आता है, और आज रात को जो हम सौभाग्यता करने वाले हैं उसमें कोई भी ऐसी बाधा डालने वाली बात ना हो, और जो वचन हम पढ़ने वाले हैं तो हमारी समझ की आंखों को खोल देना प्रभु, आपकी उपस्थिति से आशीषित कीजिए, और हमारे प्राणों को आप खिलाइए। इन सभी बातों को हमारे उद्धारकर्ता प्रभु यीशु मसीह के अद्भुत नाम में मांगते हैं, आमीन। और आइए हम अपनी बाइबल में से उत्पत्ति की किताब इसके पहले अध्याय के पहले पद को पढ़ेंगे। बेशक जो मूल विषय है इस सभा का जो दिया गया है, पांच प्रकार की सेवकाई आज शाम के लिए, इस बात को ध्यान दीजिए कि जो कुछ परमेश्वर में था उसने मसीह में उंडेल दिया, और जो कुछ मसीह में था वो उसने कलीसिया में उंडेल दिया। और कलीसिया के अंदर वो बातें हैं जिनमें वो क्षमता है कि मसीह में होकर उसे पूरा कर सके। उत्पत्ति का पहला अध्याय के पहला पद, आदि में परमेश्वर ने आकाश और पृथ्वी की सृष्टि की, पृथ्वी बेडोल और सुनसान पड़ी थी और गहरे जल के ऊपर अंधियारा था, तथा परमेश्वर का आत्मा जल के ऊपर मंडराता था। अब ध्यान दीजिए कि भाई ब्रैनम कहते हैं कि जो जगत था वो सारा बेडोल था, लेकिन पहले जो सेवकाई का पहला प्रथम भाग जो है, तो परमेश्वर ने कहा उजाला हो और उजाला हो गया। और जो उज्याले की जो सेवकाई थी वो वहां से भगा दे। और हम यहां पर क्या देख रहे हैं कि कहा हुए वचन की जो सामर्थ है, जो एलोहिम के मस्तिष्क में उसके विचारों में जो कलीसिया थी, स्वर्गीय कलीसिया,
तो परमेश्वर जो है उसी को फिर से इस पृथ्वी पर बनाने जा रहा था। और जहां पर अंधियारा होता है तो परमेश्वर हर समय उज्याली की सेवकाई को शुरू करता है। तो ये जो उजाली की सेवकाई है, ये जो अंधकार से और बेडोल की अवस्था से आदम की वाटिका में बदल देता है। और इससे फर्क नहीं पड़ता है कि कैसे स्थिति में हम पाए जाते हैं, लेकिन इस स्थिति से परमेश्वर के कहे हुए वचन के अनुसार एक कुछ सिद्ध स्थिति में हम बदल दिए जा सकते हैं। परमेश्वर जो है जो साधन जो वहां पर उपलब्ध थे उसको ले रहा था और परमेश्वर की कलीसिया को उसके कहे हुए वचन के अनुसार और प्रार्थना के वचन के सामर्थ्य के अनुसार उसे बना रहा था। क्योंकि हम क्या देखते हैं कि इस सेवकाई का कुछ भाग भविष्यद्वक्ता भविष्यवाणी का भाग था। और ये आदन की वाटिका में क्या कर परमेश्वर क्या कर रहा था, वो पांच प्रकार अपने गुणों को प्रकट कर रहा था पांच प्रकार की सेवकाई के जरिए। और यहाँ पर जो है कुछ बुनियाद के वचनों को हम देख रहे हैं इससे पहले कि हम आगे बढ़े। और मैं इसी को छाया में जो है पहली कलीसिया जो पृथ्वी पर थी उसको एक प्रतीक के रूप में लेना चाहता हूँ। आप देखते हैं कि नबी की जो सेवकाई थी और प्रेरितों की जो सेवकाई थी कि आगे बढ़कर संदेश को जो है स्थापित करना और साधनों को खोजना और कलीसिया को स्थापित करना और प्रेरित की सेवकाई ने छह दिन लिए कि उन सभी चीजों को खोज सके जिससे कि कलीसिया बन सकती है। और आप देखते हैं कि आदि में कि उसने जो है सूर्य की बातों को बनाया ताकि जो शिक्षा देने वाली सेवकाई जो है चिन्ह और उन बातों को समझा सके। और शिक्षा देने वाली जो सेवकाई है वो परमेश्वर की बातों को समझा सके। और वो शिक्षा जो है उस समय की बातों को हमें बता सके। और वो और कलीसिया को जो है वो बेडोल स्थिति से आदन की वाटिका में लाने के लिए सारे जो चीजों की जरूरत थी वो उसको वहां पर रखा गया था। और उसके बाद जबकि स्वर्गीय की बातों को वहां पे पहले प्रस्तावित किया गया था और जो पृथ्वी का जो जीवन है पौधों का जीवन जानवरों का जीवन जब वो बाहर आ रहा था और वो जैसे कि कलीसिया के विभिन्न अंगों को यहाँ पर पृथ्वी पर उभार रहा था
और उसने जो है इस सेवकाई के विभिन्न अंगों को ठीक प्रकार से रखा है कि वे एक एकत्र होकर मधुरता में काम कर सके। वो जो है आराधक को तैयार कर रहा था और कुछ ऐसे पंछियों को और कुछ ऐसे हाथियों को जो सुन के साथ, और उस ऑर्केस्ट्रा में कुछ ऐसे वो हाइनास भी थे, वो शेर जो गरज रहा था, और इस सभी बजाने वाले वाद्य बजाने वाले समूह में वो थे, और सभी सृष्टि जो है वो एक मधुरता में आ रही थी कि परमेश्वर की आराधना करे। तो परमेश्वर जो है प्रेरित के इस गुण के द्वारा अभिषेक के द्वारा कलीसिया को तैयार कर रहा है, और उस सारी सामान को जो जरूरत की है उसे तैयार कर रहा है। वो जो है आत्मिक पुत्र आदम है उसको वहां पर रख रहा है, जिसका जन्म जो है वो प्रकाशन के जरिए हुआ था, और उसे जो कलीसिया में रखा कि वो सब चीजों पर अधिकार उसके हाथ में हो, और वो जो आत्मिक जो पुत्र था जो आत्मा के रूप में था उसके पास संपूर्ण अधिकार सौंपा गया था। और हम इस बदलाव को देखना चाहते हैं कि कैसे वो पिता से एक पुत्र के रूप में बदल गया, और वो जो आत्मा में जो आदम बनाया गया था, पुत्र बनाया गया था, उसे इस बात को सीखना था कि परमेश्वर ने जिस वातावरण में उसे रखा है उसमें उसे कैसे जीना है। और अब जो प्रेरित जिसने की कलीसिया की स्थापना की थी, अब वो चरवाहों को संपूर्ण अधिकार कलीसिया के ऊपर दे देता है, क्योंकि वो उस दान को जानता था जिसे दिया गया था, जिसके जरिए उस भक्तों को उसे पहुंचाना था। और जो चरवा आदम था वो अपने कलीसिया के सदस्य को नाम से बुला रहा था, और वो उनके गुणों के जरिए उनका नामकरण कर रहा था, और हर एक दान और हर एक सदस्य में कुछ एक विशेष दान है, विशेष गुण है जिसके जरिए वे पहचाने जाते हैं। और ये जो चरवाहे की जो सेवकाई थी वो ये थी कि कलीसिया के सदस्य को अपने स्थान में रखे ताकि वे सभी मधुरता में एक साथ काम कर सके। क्यों? क्योंकि उसके पास संपूर्ण अधिकार दिया गया था। और वो कह सकता था कि उस पेड़ को वहां से उखड़ और यहां पर आ जा, और बिल्कुल ठीक वैसे ही घटित हो सकता था, और नबी बताते हैं कि पास्टर चरवाह जो है वो इस लोकल कलीसिया का संपूर्ण सर्वे सर्वा है, और चरवाह जो है वो परमेश्वर के विचारों को लाता है, और उन कलीसिया के सदस्यों को उनके चरित्र के अनुसार उनको अपना नाम देता है।
और वो कहता है कि इसको मैं उकाब कहूंगा, और उसने कहा क्योंकि वो कहता है कि मुझे अपने भविष्यद्वक्ता जो है उकाब के समान अच्छे लगते हैं, और इसको मैं जो है वो फॉक्स कहलाऊंगा। वो उनके चरित्र के अनुसार उनको नाम दे रहा था। और वो परमेश्वर का जो चरवा है, पास्टर है, वो परमेश्वर के विचारों में जाकर, परमेश्वर के जो पूर्व विचार है उसको उसमें जाकर वो उसे बात को ला रहा था। और जैसे वो कलीसिया को उभार रहा है, उसे वो तैयार कर रहा है। और आदम जो है अन्य भाषा और अन्य भाषा के अनुवाद का दान के जरिए उन कलीसिया के सदस्यों के साथ बात कर सकता था। और इस सहभागिता के जरिए वो जो है उसको सही तरीके से अपने स्थान में उन कलीसिया के सदस्य को रख सकता था। और वो परख की आत्मा के जरिए उन सभी बातों को देख रहा था कि उसी दान के जरिए हर एक वरदानों को कैसे परखा जाए। और कुत्ता जो है वो भेड़िया के समान दिखाई देता है, और जो है उसके जो चरित्र भी है वो जंगल में पाने वाली एक जो लोमड़ी है अमेरिका में कयोट, उसके समान दिखाई देता है। लेकिन उनका जो चरित्र है, उनके जो काम है, वे विभिन्न थे। और वो है उनके चरित्र के अनुसार इसे कह सकते था कि ये कुत्ता है, ये लोमड़ी है, ये सियार है, हर एक के चरित्र के अनुसार। क्या आप देख सकते हैं कि कैसे उसे परख की आत्मा की जरूरत थी उस लोकल कलीसिया में, ताकि इन बातों को वो देख सके। क्योंकि जो चरवाहे होते हैं उनके ऊपर बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है। और जब वो आराधक को, जो आराधक की जो समूह होता है उसमें जब उनको रखता है, जो आराधना करने वाले है, और वे जानते थे कि ये जो पंछी है ये सुबह की आराधना में बहुत अच्छे वहां पर रह सकता है। और ये जो है सुबह सुबह इसको सूरज जो उगता है, उस सूरज के उगने से उसे प्रेरणा मिलेगी। लेकिन जो नाइटिंगल जो पंछी है, जो सूर्य अस्त होता है, जो उजाला कम होता है, उस तब उसको वो प्रेरणा मिलती है। और वो उनके चरित्रों को अच्छे से जानता था, और उसके आधार पर वो उन्हें कलीसिया में उनको रख रहा था अपने स्थानों पर। मैं क्या कहना चाह रहा हूं कि चरवाहा जो है कलीसिया के सदस्य को देखता है, जब वो उनके सेवकाई में आते हैं, और उसके लिए जो साधन उपलब्ध करके दिए हैं उसी को वो लेता है, ताकि
ताकि सारे सदस्य मधुरता में काम करके परमेश्वर की देह को उन्नति कर सके। तो मेरे लिए ये जो है एक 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 नमूना है जो यहाँ पर रखा गया है उत्पत्ति की किताब में। हम जो है सेवकाई के विभिन्न भागों को देखते हैं, और कुछ सेवकाई के भाग जो है लोकल कलीसिया के अंदर हो सकते हैं कि अभी तक दृश्य पर नहीं है। क्या आप इस बात को जानते हैं कि पांच प्रकार की सेवकाई के पांच गुण जो है एलोहिम के जरिए अभिव्यक्त किए गए थे। आमीन। क्योंकि हम कभी सोचते हैं कि नबी का केवल एक कोट को हम लेंगे और तब हम सोचेंगे कि एक ही व्यक्ति के अंदर पांच प्रकार की सेवकाई का एक गुण होगा। लेकिन यदि हम आदम की वाटिका में देखते हैं लेकिन जो रचियता था वो अपने अंदर से ही सारे पांच प्रकार के वरदान और उस गुणों को अभिव्यक्त कर रहा था। लेकिन जब परमेश्वर के पुत्र जो है कलीसिया में जन्म ले रहे थे तब परमेश्वर ने जो है आदम को उस कार्य क्षेत्र का संपूर्ण अधिकार दे दिया। और परमेश्वर के अनुग्रह के जरिए उसने मुझे अनुग्रह दिया कि इस जगत के संसार के विभिन्न भागों में कलीसिया को स्थापित करने में। और वो चर्च ना ही मेरा चर्च है ना उनका चर्च है लेकिन वो उसका है। लेकिन जो लोकल कलीसिया है उसमें हमें जो सेवकाई के जो वरदान है उसे पहचानने की जरूरत है और उन्हें आत्मिक पुत्र के रूप में बढ़ाना है और उस पुत्र को संपूर्ण अधिकार के साथ वहां पर छोड़ देना है। और ये जो परिवर्तन है ये बहुत ही मधुरता में होना है। आमीन। और वो जो सेवकाई है जो मार्गदर्शक की वो परमेश्वर की ओर से हो ताकि परमेश्वर ही उस सेवकाई में उस वरदानों को उभारे। आप इस बात पर ध्यान दें कि आदम उसकी सेवकाई क्षेत्र में और वह जब इस बातों को अनुभव कर रहा था और इससे जब गुजर रहा था तो उन परमेश्वर की दी हुई सामर्थ को अपने अंदर से वो अनुभव कर रहा था और कलीसिया जो अपने स्थान में आ रही थी। और भाई ब्रैनम ने कहा कि किस प्रकार से शाम के समय में वे सहभागिता करते थे और शाम के समय में जब वो कलीसिया के सारे सदस्य एकत्रित होकर सहभागिता करते थे और आदम जो है उस कलीसिया का जो लोकल पास्टर था और उसका जो है अपने आत्मिक पिता के प्रति इतना आदर था
कि वो अपने प्राचीन को जो उसका पिता था उसको अनुमति दे कि शाम की सभा वही ले। और मैं उस बात को बता रहा हूं कि कितनी मधुरता में आत्मिक पिता के साथ वो संगति होनी चाहिए। और जब वो नबी प्रचार करे कि वो राजा दृश्य पर उतर आए और उस सभा को संचालन करे। और नबी ने कहा है कि इससे पहले कि वो रात में उनको अपने बिस्तर में सुलाए, उससे पहले उनके साथ वो सहभागिता करने के लिए आया करता था। और ये सहभागिता इतनी मधुर होनी चाहिए कि सदस्य, कलीसिया के सदस्य उस मधुरता को अनुभव करे, क्योंकि उनके अंदर जो है सहभागिता करने की इतनी भूख होगी। और अभी न्यूजीलैंड में जो है 3:15 बज रहे हैं, लेकिन हम जो है वो सहभागिता करने के लिए आशा करते हैं। और जब परमेश्वर सहभागिता करने के लिए बुलाता है तो हम सहभागिता करते हैं। और समय अब नहीं रहा, और हम जो है वो राष्ट्र की जो सीमा, समय सीमा है उसमें उसको पार कर रहे हैं, ताकि हम सहभागिता के उद्देश्य के कारण इस समय सीमा को हम तोड़ रहे हैं। परमेश्वर की महिमा हो। और हम बड़े भोर के समय में भी सहभागिता करते हुए भी आज उसकी उपस्थिति में अच्छा महसूस कर रहे हैं, क्योंकि जो न्यू पहले से जो डाली थी, और ये जो पहली जो स्वर्गीय कलीसिया जो पृथ्वी पर थी उसका जो एक उदाहरण दिया गया है, और ये उदाहरण इस बात को बताता है कि वो जो क्षमता हमारे अंदर है जिसके द्वारा हम कुछ कर सकते हैं। जहां पर हम वचन का खुलासा करते हैं, और ये इस बात को बताता है कि वो कलीसिया उस वचन की सामर्थ्य के जरिए क्या कर सकती है, क्योंकि जब हम उस स्वर्गीय दर्शन को देखते हैं और जब हम उस दर्शन को, स्वर्गीय दर्शन को देखते हैं, तब उसे हमारी लोकल कलीसिया में उसे प्रकट रूप में ला सकते हैं। और वो चीज जो है कलीसिया को उस बेडोल स्थिति से आदन की वाटिका में बदल सकती है। और तब भाइयों मुझे अमेरिका के चर्च को देखने की जरूरत नहीं है, ना कनाडा की चर्च के कलीसिया को देखने की जरूरत है, और ना मुझे यूरोप या जर्मनी की कलीसिया को देखने की जरूरत है, और ना मुझे ना फिलीपींस और न्यूजीलैंड के चर्च कलीसिया को देखने की जरूरत है, इंडिया, भारत या पाकिस्तान। मैं केवल वचन के जो दर्शन में जो कलीसिया है केवल उसको मैं देखता हूं, और यदि मैं उस दर्शन को देखता हूं तब मैं आशा करता हूं कि मेरी जो कलीसिया है वो बदलकर जो दर्शन मैंने देखा है उसमें रूपांतरित हो सकती है।
vision. और स्वर्गीय दर्शन के जरिए पहली कलीसिया जो थी वो सदस्य को उसमें जो स्वर्ग से दर्शन देखा था उसमें जन्म दे रही थी। और जो वहां पर आदम की सेवकाई में जो बातें घटित हो रही थी और आदम वहां पर अकेला सहभागिता के लिए महसूस कर रहा था और परमेश्वर ने उस बात को जाना क्योंकि आदम जो है सहभागिता करना चाह रहा था। तब उसके अंदर से ही उसके अंदर से वो भाग जो अभी तक अभिव्यक्त नहीं हुआ था और वो जो अभिव्यक्त नहीं हुआ था वो वहां पर प्रकट रूप में कलीसिया के भाग बनकर दिखाई देता है। और मैं ऐसे विश्वास करता हूं कि कलीसिया इसी प्रकार से जन्म देनी चाहिए। तब आपको जो है मिशनरी से आने वाले पैसों पर आधारित नहीं रहना पड़ेगा और परमेश्वर जो है उस अपने कलीसिया में उसी के जो साधनों से जन्म देता है। आमीन। और हम जो है उसके कहे हुए वचन की सामर्थ और प्रार्थना की सामर्थ में प्रवेश करते हैं और हम यहोवा ईरे के पास जाते हैं और हम उन साधनों को खोजते हैं। और ऐसा करने के जरिए हम जो है अलौकिक जो बातें हैं उसमें प्रवेश करते हैं और ये ऐसी अर्थव्यवस्था है जिसमें ना कोई पैसा है ना कोई बटवा है। और ट्रस्टी जो है कुछ कलीसिया के वो पांच प्रकार की सेवकाई के जरिए नियंत्रण में नहीं लाए जाते हैं और इसी बात को मैं जो है अपनी सेवकाई में अनुभव किया हूं। मैंने देखा है कि जो ट्रस्टीज होते हैं जिनको पैसे को संभालने के लिए ही बुलाया गया है उनकी वही बुलाहट है और यदि पांच प्रकार की सेवकाई अपने मंथली जो है रिपोर्ट यदि उस ट्रस्टीज को नहीं देते हैं तो वे उस पैसे को रोकते हैं सेवकाई में देने से। What is needed into the body. और परमेश्वर चाहता है कि कलीसिया को उस अनुभव में जाए कि कलीसिया को जो जरूरत है उस बातों को वो अपने अंदर से जन्म दे। Because this is what I would call spiritual birthing, not proselyting. इस बात को जो है मैं आत्मिक जन्म देना ऐसा कहना चाहूंगा और सदस्य जो है कलीसिया में जन्म लेते हैं और कलीसिया की प्रसव पीड़ा के जरिए वो कलीसिया में जन्म लेते हैं। आमीन। और आदम के अंदर जो कलीसिया का एक भाग था उसे जन्म देने की आवश्यकता थी और जैसे कि कलीसिया के विभिन्न सदस्य जन्म लेते हैं और तब आदम बहुत खुश है क्योंकि कलीसिया आशीषित हुई है
और शाम का संदेश बहुत ही मधुर है, और ये व्यक्ति जो है ये उस पति की जो है जिम्मेदारी को बहुत अच्छे से समझता है। To bring the presence of God into the church. और वो एक सही वातावरण को निर्माण करता है कि परमेश्वर की उपस्थिति कलीसिया में आ जाए, परमेश्वर की महिमा हो। Because that's what we want, is the right atmosphere to bring him into the church. यही हम चाहते हैं कि वो सही वातावरण निर्मित हो कि परमेश्वर की उपस्थिति उसकी कलीसिया में आ जाए। हम इस बात को जान देखना चाहते हैं कि वो हमारे कलीसिया में उसका स्वागत हुआ है, और कलीसिया में ऐसे कोई वाद और मतवाद न हो। आमीन। और जो संपूर्ण जो परिपूर्णता है कलीसिया के अंदर, मैं इस बात को कैसे बताऊं, पिता परमेश्वर जो है ख्रिस्त विरोधी की आत्मा को जो है कलीसिया के अंदर छोड़ देता है। और वो कलीसिया के अंदर सर्पवंश को आने देता है, क्योंकि कलीसिया को जो है आगे बढ़ने की आवश्यकता है। भाइयों, इस बात को आप समझिए कि बहुत से बार हमें लगता है कि ये बहुत बड़ी समस्या है, लेकिन परमेश्वर सब चीजों पर नियंत्रण रखता है। और सर्पवंश की जो ऐसी जो पॉइजन है ये कलीसिया के अंदर घुस आता है, और जो है वो सहभागी उसके जो सहयोगी है उसे लोकल चरवाहा जो प्रचार कर रहा है पास्टर उससे उसको दूर ले जाता है। और परमेश्वर ने इन बातों को प्रतीक के रूप में वचन में रखा ताकि हम इस बात को जान सके कि हम किस बात से गुजर रहे हैं। So why did the church in Eden have to go through these things? क्यों तब क्यों आदम की जो कलीसिया थी उसको इन सब बातों से गुजरना पड़ा? क्योंकि इससे पहले कि जो वहां का जो लोकल पास्टर था चरवाहा था आदम के आने से पहले वो जन्म दे सकता था आत्मिक पुत्र को, उसे जो है छुटकारे की जो समझ है भेद है उसे समझने की आवश्यकता थी, उसे उसे अनुभव करना था। मैं भाइयों आपसे जो सेवक गण उनसे बातें कर रहा हूं, और मैं संपूर्ण जानकारी नहीं दे रहा हूं, मैं मुझे आशा है कि आप इसको अपने से पा सकते हैं, क्योंकि हम जो है कलीसिया के आरंभ में नहीं है, और हम जो है आरंभ की जो वर्षा है उसमें भी नहीं है, और हम जो है आखिरी वर्षा के समय में है, ये कतनी का समय है, और अब जो है दाखलता पर जो फल होना चाहिए। और इसलिए जरूरी है कि वो जो आरंभिक सिद्धांतिक बातों को छोड़कर हम अब सिद्धता की बातों में पहुंचे।
और छुटकारी का जो भेद है उसमें हर एक सेवकाई को उस छुटकारी के भेद में आप आने की जरूरत है। और आदम ने इस बात को अनुभव किया जब सर्प जो है उसकी कलीसिया में आया, उसने जो है अलग बीज का जो है प्रभाव को अनुभव किया अपने कलीसिया में, लेकिन परमेश्वर इस बात से डरा नहीं, उसने अपने वचन को वहां पर रखा और हवा जो है तर्क वितर्क के जरिए वचन के बाहर चली गई और सर्प और जिस बीज को परमेश्वर ने नहीं रखा उस बीज को सर्प जो है कलीसिया के अंदर ला रहा था। और कलीसिया के अंदर जो है उस बीज जो परमेश्वर ने नहीं डाला था वो कलीसिया में लाया गया और परमेश्वर ने इसकी अनुमति दी थी। आमीन। और आदम को अब बिछवाई में खड़े होने की आवश्यकता थी क्योंकि परमेश्वर का वचन ऐसा कहता है कि जिस दिन तुम फल को खाओगे उसी दिन निश्चित मरोगे। लेकिन आदम जो है एक मसीह का प्रतीक है, वो बिछवाई में वहां पर खड़ा था। आमीन। और यही जो है हर एक लोकल पास्टर का एक प्रतीक होना चाहिए कि वो अपने कलीसिया के लिए बिछवाई में हर एक सदस्य के लिए खड़ा हो जाए, उनके बजाय अपने कलीसिया के सदस्य के लिए वो बिछवाई में खड़ा हो जाए। और जब वो नीचे उतर आ रहा था तो आदम जो है दया का सिंहासन को खोज रहा था। वो जो परमेश्वर के छुटकारे के भेद को समझ रहा था क्योंकि परमेश्वर ऐसे किसी को खोज रहा था जिसमें उसको जो है सबसे संपूर्ण अधिकार हो। और मसीह परमेश्वर का वह भेद है जो प्रकट हुआ इस संदेश में, उन सारे सिद्धांतों को रखा गया है। हम जो है पिता का तीन मुखी उद्देश्य को उसमें देखते हैं और सेवकाई के उस भाग को भी हम देखते जो अभिव्यक्त होना बाकी है। परमेश्वर उस कैदी को खोजता है जिसके जरिए उसको जो है प्राथमिकता मिल सके और ताकि उस व्यक्ति के जरिए उस सेवकाई में उसको प्रथम स्थान मिल सके ताकि वो उसके जरिए जो है मूल अवस्था में उनका मेल मिलाप कर सके। क्या उसके इच्छा का तीन मुख्य उद्देश्य हमको हम नहीं जानते? कि प्राथमिकता, फिर उसके बाद प्रकट करना और छुटकारा। और यही जो तीन भाग है जिससे कि हर एक सेवक गुजरते हैं कि परमेश्वर की सेवकाई को परिपक्वता में लाने के लिए। आमीन। क्योंकि जब कलीसिया ऐसे समस्या में पड़ती है
तब प्रेरितों की सेवकाई को दृश्य पर आकर कलीसिया को फिर से अपने स्थान पर रखने के रखना था। और उसे जो है बलिदान के प्रकाशन को लाना था। और उसे वहां पर सिखाने की जरूरत थी कि छुटकारा केवल लहू के जरिए है और मेल मिलाप सिर्फ लहू के द्वारा है और सहभागिता लहू के द्वारा है। आमीन। और इसलिए इस सभी बातों को एक समस्या के तौर पर ना देखे सरपंच और इन सभी विषय बातों को, लेकिन मैं इस बात को जो है हमारी उन्नति का एक विषय समझता हूँ कि जो परमेश्वर की सेवकाई को उन्नति करे, कि सेवकाई का जो वो भाग है जो अब तक अभिव्यक्त नहीं हुआ है वो प्रकट हो सके। और अब जो है प्रचारक जो है उसको खुला छोड़ दिया जा सकता है ताकि वो जो पाप का जो है अंगीकार जो है पश्चाताप को ला सकता है और पवित्र आत्मा की सामर्थ्य के द्वारा वो प्रचार कर सकता है। और तब जो है भविष्यद्वक्ता है उस भेद को प्रकट कर सकते कि कैसे मसीह परमेश्वर का वो भेद है जो प्रकट हुआ। और इन पांच प्रकार की सेवकाई के द्वारा अब हम जो है कलीसिया को फिर से उसकी मूल अवस्था में ला सकते हैं और कलीसिया को जो है विश्वास की एकता में ला सकते हैं और हर एक सदस्य को जो है परमेश्वर के डील डॉल में हम बढ़ा सकते हैं। तो इसलिए हम देखते हैं कि यदि आप पहले कलीसिया को एक प्रतीक को लेंगे, मैंने केवल कुछ मूल बातों को ही केवल स्पर्श किया है बताया है, और मैं विश्वास करता हूं कि आप सभी सेवक इन सिद्धांतों को समझते हैं जानते होंगे। इसलिए मैं केवल आपके याद आपके समझ में इन बातों को केवल याद दिला रहा हूं। और अब जब वो बुनियाद रखी गई है तो चलिए थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। और आइए इफिस की किताब इसका चौथा अध्याय और सात पद। पर हम में से हर एक को मसीह के दान के परिमाण के अनुसार अनुग्रह मिला है। इसीलिए हम हर एक को मसीह की जो अनुग्रह का जो है परिमाण अनुसार अनुग्रह मिला है। और परिमाण जो है और उसी सेवकाई के अंतर्गत एक को हो सकता है कि अलग परिमाण के अनुसार अलग दान होगा। आप उदाहरण के तौर पे जो क्वायर को ले सकते हैं, तो आराधना का जो दान है उसका जो दो परिमाण उसके पास होगा किसी एक के पास, और उस परिमाण के अनुसार वो पीछे खड़े होकर गीत गाने वाले हैं जिसको हम क्वायर कहते हैं।
और उसी दान का किसी के अंदर 5 परिमाण होगा, और ये व्यक्ति जो है 5 परिमाण के आधार पर वो है मुख्य गीतकार, गीत गाने वाला हो सकता है, और इनके चरित्र में हो सकता है समान दिखाई देते होंगे, और लेकिन दिखने में तो समान दिखते, लेकिन ये तो एक कुत्ता हो सकता है, ये भेड़िया हो सकता है, और वो जो लोमड़ी हो सकता है, इस प्रकार से अलग है। लेकिन परमेश्वर ने आदम को उस आदम की वाटिका में रखा कि वे इस बात को परख सके, ताकि वो जो है देह के अंदर इन दानों को ठीक से रख सके। महिमा, तो भाइयों इस बात को ध्यान दीजिए कि वरदान वही हो सकता है, लेकिन परिमाण अलग हो सकते हैं, और जिसके पास 5 परिमाण है वो जिसके पास 1 है उससे बड़ा नहीं है। इसका मतलब यही है कि जिसके पास 5 परिमाण है वो जो है उसके पास ज्यादा जिम्मेदारी है, जिसके पास 5 परिमाण है उसके पास ये जिम्मेदारी है कि वो आत्मिक में बढ़ोतरी कर सके, कि वो है 5 जो तोड़े है उसको 10 में बदल सके, और जिसके पास 3 है उसके पास वो जिम्मेदारी है कि 3 को 6 में बदल दे, और जिसके पास 1 है उसे बुरा लगने की आवश्यकता नहीं है, और उसे पृथ्वी में छिपा कर नहीं रखना है, लेकिन उसे परमेश्वर ने जो परिमाण दिया है उसके अनुसार उसे इस्तेमाल करना है। और इसलिए संत पौलुस रोमी की किताब इसका 12 अध्याय 3 पद में कहता है, और उस वचन के भाग को हम पढ़ेंगे, क्योंकि मैं उस अनुग्रह के कारण जो मुझको मिला है, तुम में से हर एक से कहता हूं कि जैसे समझना चाहिए उससे बढ़कर कोई भी अपने आप को न समझे। मुझे लगता है कि ये चाबी है 5 प्रकार की सेवकाई के लिए, अपने को है दूसरों को जो है अपने से अच्छा समझे। आमीन। और मुझे लगता है कि यदि किसी व्यक्ति में प्रकाशन है तो प्रकाशन उस व्यक्ति को नम्र बनाएगा। पर जैसा परमेश्वर ने हर एक को विश्वास परिमाण के अनुसार बांट दिया है वैसे सुबुद्धि के साथ अपने आप को समझे। तो सेवकगण इस कट्टी के समय में इस बात को हमको ध्यान देना कि मसीह ने जो परिमाण दिया है उसके अनुसार काम करे, और विश्वास के परिमाण के द्वारा जो गुण दिया गया है उसके जरिए हम उसे संचालन करें। आमीन।
और ये परिमाण जो है ये एक पाबंदी नहीं है, लेकिन ये बातें जो है इसके जरिए हम मसीह में उठ सकते हैं। और मैं हम इतना ही नहीं कह सकते कि परमेश्वर ने मेरे लिए केवल 3 परिमाण दिए हैं, उसी के अनुसार मैं काम करूंगा, क्योंकि मेरे पास वचन है जो कि परिमाण से ऊपर उठने को दिखाता है। और दानियल की किताब इसका 11:32, और जो लोग दुष्ट होकर उस वाचा को तोड़ेंगे उनको वह चिकनी चुपड़ी बातें कह कह कर भक्तिहीन कर देगा। और ये दानियल इसका 11:32 है। परंतु जो लोग अपने परमेश्वर का ज्ञान रखेंगे वे हियाव बांध कर बड़े काम करेंगे। मसीह का जो परिमाण है, मसीह का जो दान का परिमाण है, और मसीह का जो विश्वास के दान का परिमाण है, इसके जरिए वो है एक सेवकाई कर सकते हैं। आमीन। और वे, परंतु वे जो जानते हैं कि परमेश्वर बड़े काम कर सकता है, और मेरी जो सेवकाई है वो, मैं एक पास्टर हूं और मेरा काम है सिखाना, लेकिन क्योंकि मैं अपने परमेश्वर को नजदीकी से व्यक्तिगत तौर पर जानता हूं, फिर मैं जो है जो प्रेरित की बुलाहट है उसे भी पूरा कर सकता हूं। क्योंकि बहुत से बार ये सवाल होता है कि कोई व्यक्ति 5 प्रकार की सेवकाई में से हर एक दान उसके अंदर हो सकता है क्या? और मेरे अनुभव में आप ऐसा कर सकते हैं। मैं एक चरवाहा हूं, मैं वचन को सिखा सकता हूं, और जब वो प्रचार करने वाले की जो अभिषेक आती है तो मैं प्रचार कर सकता हूं। और मैं उस सेवकाई में भी हूं जो कि सारे बहुत से देशों में भेजी गई है, उस, और बहुत से लोग इस सेवकाई को जो मिशनरी कहते हैं। भाई ब्रैनहम कहते हैं कि बाइबल में जो ये जो मिशनरी शब्द है इसका अर्थ होता है कि प्रेरित, एक जो इसको भेजा गया हो। तो आइए हम इन सब कुछ बातों पर हम ध्यान देंगे। वे जो अपने आप को समझते हैं कि परमेश्वर बड़े काम कर सकता है, और इफिस इसका 4 के 11 पद में हम जाएंगे, उसने कुछ को प्रेरित नियुक्त करके, कुछ को भविष्यवक्ता नियुक्त करके, और कुछ को सुसमाचार सुनाने वाले नियुक्त करके, ये 5 प्रकार की सेवकाई किस लिए? कि संतों की सिद्धता के लिए, और सेवा के काम के लिए, और
और परमेश्वर की देह की उन्नति के लिए। अब देखिए कि परमेश्वर ने ही पांच प्रकार की सेवकाई को भेजा है, क्योंकि उत्पत्ति एक में वो स्वयं पांच प्रकार की सेवकाई था, लेकिन देह की जब जरूरत पड़ी तो उस देह की जरूरत के अनुसार वो पांच प्रकार की सेवकाई में से एक एक भाग अभिव्यक्त हो रहा था। और वो सेवकाई और वो कलीसिया के सदस्यों को सिद्ध करने के लिए था, और क्योंकि मसीह की देह की उन्नति पाने के लिए, और जब तक कि हम सब के सब उस विश्वास की एकता में ना आ जाए, क्योंकि एक सच्ची पांच प्रकार की सेवकाई जो है विश्वास की एकता में हमको लेकर आएगी, और परमेश्वर के पुत्र के ज्ञान में हमको ले आएगी, और वो सिद्ध मनुष्य में और परमेश्वर की संपूर्णता की सिद्धता में ले आएगी। और पांच प्रकार की सेवकाई जो है हर एक सदस्य को परिपक्वता में लाती है। आमीन। और विभिन्न जो उस देह के भाग है विभिन्न समयों पर वो सिद्धता में आते हैं, और जैसे कलीसिया में सदस्य जन्म लेते हैं, जैसे कि आदम की कलीसिया में लिए थे, और वो जो है परिपक्व नहीं होते हैं जब जन्म लेते हैं, और नादानी में वो जो है बच्चों की तरह बातें कर सकते हैं, क्योंकि वे जो है उस शीशे में से जो है धुंधला देख रहे हैं, लेकिन जब वो सर्वसिद्ध है, जब वो आएगा, तब जो है प्रारंभिक जो जो समय है कलीसिया के वे चले जाएंगे। हम थोड़ा सा जानते हैं और इसलिए उसी में भविष्यवाणी कर रहे थे, और यही जो बातें हैं बहुत से बार उलझनों में फंसा देती है। भाइयों जो सेवकाई में जो है वे परमेश्वर की वचन की परिपूर्णता में नहीं आ पाते हैं, क्योंकि वे कुछ भाग में भविष्यवाणी कर रहे हैं, क्योंकि उन्होंने सात मोहर को खुद को अब तक नहीं पाया है। Amen, और इसलिए ये जो पहली छह मोहर है ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन समस्या नहीं, लेकिन सातवीं मोहर सबसे बड़ी समस्या है, और सातवीं मोहर परमेश्वर का आगमन है, और सातवीं मोहर यह सिद्धांत नहीं है, और सातवीं मोहर यह व्यक्ति है, यह प्रभु यीशु मसीह जो आपके अंदर है। सात मोहर की किताब में नहीं। So
और तब कुछ भाई लोग जो आधा जानते हैं, अधूरा जानते हैं, और वे उतना ही भविष्यवाणी करते हैं ये सोचकर कि हम सब सारा दृश्य को देख लिए हैं। उनको जो है रुकने की जरूरत है, बाट जोने की जरूरत है, ताकि पांच प्रकार की सेवकाई के जरिए वो सिद्धता में आए और एक सिद्ध प्रेम में आ जाए। भाई ब्रह्म ने जिसको कि सिद्ध विश्वास भी कहा है, जिसके जरिए हमको ये सिद्ध समझ मिल सकती है। आमीन। और तब हम जो है उस सेवकाई की चोटी में आ सकते हैं। और यही वो जो है सिद्ध मनुष्य का ढिलढोल है, क्योंकि परमेश्वर के समान होने से पहले जो है धीरज ये गुण है। परमेश्वर की महिमा हो। और सिद्ध प्रेम जो है सारा डर भय को दूर करता है। और यही वो महान बीमारी है जो सारे राष्ट्रों में फैल रही है, ये डर है। और हम इसे देखते हैं, लेकिन जैसे दुल्हन परिपक्वता में आ रही है सिद्ध प्रेम, जो कि सिद्ध विश्वास है, और वो सिद्ध विश्वास के जरिए हमें सिद्ध सारी बातों की सिद्ध समझ मिल रही है। आमीन। और इसलिए सिद्ध प्रेम जो है कलीसिया के अंदर से सारा डर को दूर कर सकता है। इसलिए हम इस बात को देखते हैं कि पांच प्रकार की सेवकाई हमको परिपक्वता में लाने के लिए है और विश्वास की सिद्धता में लाने के लिए है। ताकि हम इसके आगे को बालक न रहे जो मनुष्य की ठग विद्या और चतुराई से उनकी भ्रम की युक्ति की और उपदेश से और उनके भ्रम की युक्तियों और उपदेश के हर एक झोंके से उछाले और इधर उधर घुमाए जाते हो। 15 पद, वरन प्रेम में सच्चाई से चलते हुए सब बातों में उसमें जो सिर है अर्थात मसीह में बढ़ते जाए। अर्थात मसीह जो सिर है। इफिसियों का 4:16, जिससे सारी देह हर एक जोड़ की सहायता से एक साथ मिलकर और एक साथ गठ कर और उत्पत्ति में हम देखते हैं कि वो प्रेरित जो है अपने भाग को पूरा कर रहा था, रखवाला जो है अपने भाग को पूरा कर रहा था, और जब देह में जो जरूरत थी तो सेवा जो है अपने अंदर से उसको उत्पन्न कर रही थी। उस प्रभाव के अनुसार जो हर एक अंग के ठीक ठीक कार्य करने के द्वारा उसमें होता है। सारे परिमाण उस देह के अंदर, मसीह के उस दान के हर एक परिमाण के अनुसार, और विश्वास के उस दान के परिमाण के अनुसार, और एक साथ आकर which maketh increase of the body unto the
और प्रेम के अंदर वो उस देह की जो है उन्नति पाती जाती है, और सिद्ध प्रेम जो है कलीसिया के अंदर फिर से प्रस्तापित किया जाता है। महिमा, क्योंकि सिद्ध विश्वास जो है सिद्ध समझ को देता है इस बात को जानने के लिए कि क्यों परमेश्वर ने सर्प वंश को कलीसिया में आने दिया। इसलिए उस ऐसे वंश के ऐसे बीज के लिए डरने की जरूरत नहीं है, घबराने की जरूरत नहीं है, लेकिन धीरज के साथ हम उस प्रतिज्ञा की पूरा होने की बात जो आमीन, हम इस बात को जो है आनंद गिने, जैसे कि याकूब कहता है, जब हम जो है ऐसी परीक्षा से घिरे जाते हैं ताकि धीरज जो है अपने कार्य को कर सके, ताकि हम में किसी भी बात की कमी ना हो। आमीन। मुझे आशा है कि आप इन बातों को समझ रहे हैं, क्योंकि धीरज के बाद ही भक्ति थी। अब जो मसीह का जो चरित्र है अब वो प्रकट हो रहा है, और भक्ति के बाद जो भाईचारे की प्रीति है। आमीन। जहां पर दाऊद के अंदर जो सौल के प्रति इतना आदर था, यहां तक कि वो उसके प्राण के पीछे था और उसे मारना चाह रहा था, और इतना ही कि वो भाला उसकी ओर फेंक रहा था। आमीन। लेकिन दाऊद जो है उस भाले के आने के रास्ते में बीच में नहीं खड़ा था, और दाऊद ने है वो शाऊल के भाले को अपने तक आने को और उसे मारने के लिए नहीं दिया। दाऊद ने उस भाले से है जो है अपने आप को हटा लिया, और वचन बताती है कि ऐसी परीक्षा की और संघर्ष की घड़ी में दाऊद जो है बुद्धिमानी के जरिए वो बर्ताव किया, और जो भी जितने भी उसके ऊपर आलोचना हो रही थी उस वक्त भी वो बुद्धिमानी के साथ व्यवहार कर रहा था। वो इस बात को महसूस कर रहा था कि ये व्यक्ति का चुनाव था, ये परमेश्वर का चुनाव नहीं था। और ये जो व्यक्ति जो सेवकाई में बढ़ रहा है ये उस दान के लिए वरदान जो है उसको दिया गया नहीं है, उस सेवकाई के लिए उसके उसके पास उस सेवकाई के लिए सही प्रकार का चरित्र नहीं था। वो हो सकता है कि जितने भी लोग थे उनसे कद काठी में सबसे ऊंचा था, लेकिन वह परमेश्वर का चुनाव नहीं था। इसलिए कि पांच प्रकार की सेवकाई में उलझने पाई जाती है, क्योंकि इस सेवकाई में जो लोग हैं वे परमेश्वर की ओर से बुलाए हुए नहीं है,
और नबी कहते हैं कि यदि आप बुलाए गए नहीं है तो आप कंफ्यूजन को लाते हैं, गड़बड़ी को लाते हैं, बहुत से जो है ऐसी गड़बड़ी को लाएंगे। परमेश्वर ऐसी गड़बड़ी को नहीं लाता, लेकिन व्यक्ति जो है गड़बड़ी को लाता है। और इसलिए आइए इब्रानी की इसकी 5 अध्याय को निकाले, इब्रानी इसकी 5 अध्याय। और मैं उन सभी सेवकाई के जो वरदानों को यहाँ पर दिखाना चाहता हूँ जिसके जरिए समझ आती है। इब्रानी इसका 5 अध्याय और 1 पद। क्योंकि हर एक महायाजक मनुष्य में से लिया जाता है और मनुष्यों ही के लिए उन बातों के विषय में जो परमेश्वर से संबंधी रखती है ठहराया जाता है कि भेंट और पाप बलि चढ़ाया करे। अब ये और ये सेवकाई जो है मनुष्य में से ली गई है और मनुष्य के लिए ठहराई गई है। यहां पर ये सेवकाई जो इनको ठहराया गया है ये मनुष्य के ऊपर ठहराई नहीं गई है, लेकिन उनको वहां पर इसलिए रखा है कि परमेश्वर की देह के विभिन्न सदस्यों की मदद करे। और उनका जो जरूरत है कि वो परमेश्वर के वचन को जो है अच्छे रीति से उसे समझ सके। उनको जो है यहाँ पे जो सेवकाई में जो रखे गए थे उनको समयों को और पर्वों को जानने की जरूरत थी, और वो व्यवस्था विवरण में जो नियम दिए थे उसे जानना था। और वो पाप के लिए जो होम बलि उस व्यवस्था के अनुसार चढ़ा सके, तो और हर एक उस समय के लिए परमेश्वर के द्वारा दिए गए जो जरूरत की बातें हैं उसे वो जान सके। और वे जानते थे कि कैसे प्रायश्चित करना है, और वे जानते थे कि परमेश्वर को वचन के द्वारा कैसे प्रसन्न करना है। ताकि परमेश्वर की आशीष जो है उनमें से होते हुए उमड़ती रहे। अब ध्यान दीजिए इस बात पर कि ये जो है 5 प्रकार की सेवकाई के चरित्र है। दूसरा पद, और वे भूले भटकों पर क्या है दया करें। आमीन। और ये सेवकाई जो है इनके पास दया होनी चाहिए। और वे जो है उस असफलता पर विजयी होने वाले होना चाहिए। ताकि उनको जो है उन दूसरों पर दया कर सके उन बातों से जिससे वे खुद स्वयं गुजरे हैं। क्योंकि बाइबल बताती है कि वो खुद भी इन सारी बातों से निर्बलता से घिरा हुआ है। क्योंकि इस सेवकाई के पास वो गुण होना चाहिए कि वो निर्बलता के लिए वो बिछवाई का काम कर सके। see,
इन बातों को समझना है, यानी कि लोगों को समझना होगा और परमेश्वर के वचन को इतने अच्छे से जानना है कि वे प्रायश्चित और पापों के लिए प्रायश्चित वहां पर कर सके। और तीसरा पद, इसीलिए उसे चाहिए कि जैसे लोगों के लिए वैसे ही अपने लिए भी पाप बलि चढ़ाया करे। यह आदर का पद कोई भी अपने आप से नहीं लेता जब तक कि हारून के समान परमेश्वर की ओर से ठहरा न जाए। क्योंकि ये सेवकाई जो है परमेश्वर की ओर से ठहराई जानी चाहिए, ना कि मनुष्य के जरिए। आमीन। यदि परमेश्वर आपको बुलाता है तब आप अपनी बुलाहट को समझ सकते हैं। आपको जो है मसीह के जो परिमाण का जो वरदान है उसे समझने की जरूरत है और उस विश्वास का परिमाण जो आपको दिया गया उसे समझना है। और जो दान वरदान आपको दिए गए उसके अंतर्गत आपको काम करना है। और आगे और प्रकट होते हुए उसे देखना है। पांचवा पद, वैसे मसीह ने भी महायाजक बनने की बढ़ाई अपने आप से नहीं ली, पर उसको उसी ने दी जिसने उससे कहा था, तू मेरा पुत्र है, आज मैं ही ने तुझे उत्पन्न किया है। क्या आप देख सकते हैं कि ये पिता का जो है आत्मिक पुत्र है। इसी प्रकार वो दूसरी जगह में भी कहता है, तू मलकीसदीक के रीति पर सदा के लिए याजक है। और ये जो लेवी व्यवस्था की जो नियम थे ये प्रतीक के रूप में थे जो उस सेवकाई के लिए जो अब इस वक्त होनी है। और लेवी व्यवस्था के प्रबंध के अनुसार जो सेवकाई थी वही सब कुछ करते थे और वो लोग जो है उस बलिदान को जलाते थे और सेवकाई ही जो है उस बलिदान को मारते थे और उसे चढ़ाते थे और जो पीतल की वेदी थी उसके चारों कोने में वो जो खून को छिड़काने का काम करते थे और पहला जो पर्दा था उस पर्दे पर उस लहू को छिड़काना और जो सोने की वेदी थी उसके चारों जगह पर वो लहू को छिड़काने का काम और उसी लहू को लेकर उस दया के सिंहासन पर रखने का काम और बाकी जो कलीसिया के सदस्य थे उनका यही काम था कि बाहर रुके ताकि याजक बाहर आ जाए और इस बात को तब वो जान ले कि जो बलिदान है वो ग्रहण किया गया है। ये जो है लेवी व्यवस्था का प्रबंध था। लेकिन यहां पर पौलुस जो है कलीसिया को सिखा रहा है, तू मलकीसदीक की रीति पर सदा के लिए याजक है। न कि सेवकाई सारा काम कर रही है,
लेकिन मलकीसेदेक की रीति पर मसीह हमारे अंदर और मसीह लोगों के अंदर Amen. और सातवीं मोहरी हमारे अंदर होकर ये सारे काम कर रही है सदस्य देह के सदस्य है वो एक स्थान पर आ रहे क्योंकि सातवीं मोहर स्वयं वहां पर है परमेश्वर की महिमा हो सातवां पद यीशु ने अपनी देह में रहने के दिनों में उनसे सबसे पुकार पुकार कर और आंसू बहा बहा कर उससे जो उसके मृत्यु से बचा सकता था प्रार्थनाएं और विनती की और भक्ति के कारण उसकी सुनी गई अब ध्यान देखिए इस बात पर हमारी जो बुनियादी जो एक नींव है पुत्र होने पर भी उसने दुख उठा उठाकर आज्ञा माननी सीखी वहां पर दुख उठाने से कोई दूसरा रास्ता नहीं है कोई भी ऐसी शाला नहीं है थियोलॉजी की जो आपको तैयार कर सकती है बिना दुख उठाए सेवकाई में आने की बिना उस सर्पवंश कलीसिया में आए बगैर लेकिन ऐसी उस कलीसिया की स्थिति में भी वचन को कहिए आमीन कलीसिया को वो बेडोल की स्थिति से फिर से उस आदन की स्थिति में बदल दीजिए हमें वही सेवकाई की जरूरत है जो कि मसीह के लिए कैदी हो सके ताकि मलकीसेदेक की रीति पर वो अपने आप को आपके अंदर से अभिव्यक्त कर सके आमीन और तब जो कलीसिया जो है फिर से अपनी मूल अवस्था में है मिलाई जा सकती है परमेश्वर की महिमा हो नौ पद और सिद्ध बनकर आपने सब आज्ञा मानने वालों के लिए सदा काल के उद्धार का कारण हो गया और उसी परमेश्वर की ओर से मलकीसेदेक की रीति पर महायाजक का पद मिला परमेश्वर की स्तुति हो भाइयों आप में जैसे मैंने आपको कहा कि बहुत बड़ा विषय है और जैसे मैंने आपको बताया जैसे भाई सैमुएल बता रहे थे कि परमेश्वर के द्वारा जो अगुवाई हुई इस विषय को लाने के लिए और 1963 के उस संदेश में कि उसके आने का लाल चमकता प्रकाश और हम जो है उस सेवकाई के उस चरित्र के विषय में बातें कर रहे हैं और वो कहता है कि यहां पर एक वो चीज है God,
और वो कहता है कि यदि एक व्यक्ति जो है परमेश्वर की ओर से बुलाया गया है तो वो बाइबल के साथ खड़ा होगा। मैं मुझे से फर्क नहीं पड़ता है कि उसे क्या करना पड़ेगा उस बात के लिए। अब इस बात को ध्यान दी, इस बात को स्मरण रहे कि ये सत्य है, और सत्य या तो आपको बांध के रखेगा या आजाद करेगा, और ये वही है वास्तव में जो यीशु मसीह ने कहा है। इसलिए इस बात को देखिए कि यदि कोई व्यक्ति जो परमेश्वर की ओर से बुलाया गया है तो वो वचन के साथ खड़ा नजर आएगा। जब परमेश्वर ने यहोशू से कहा, और यहोशू इसके पहले अध्याय के 8 पद में और मैं विश्वास करता हूं कि जो टेक्नीशियन है आप उसी स्पीड में खोल सकते हैं। यहोशू के पहले अध्याय के 8 पद, व्यवस्था की यह पुस्तक तेरे चित्त से कभी ना उतरने पाए, इसी में दिन रात ध्यान दिए रहना। आमीन। यही जो सबसे बड़ी समस्या है कि बहुत से लोग उस सेवकाई पर निर्भर नहीं होते हैं। यदि आप उसी वचन पर जो है दिन रात अध्ययन करें, तब वो वचन जो है आपका एक भाग बन जाएगा, और आपके जो शब्द है जो परमेश्वर के वचन होंगे, और ये वचन जो है आपके हृदय की पटल पर लिखे हुए होंगे, और ये आपके तेरे मुख से ये कभी हटने ना पाए। और वहां पर ऐसी कोई भी बात कभी भी आपके मुंह से वचन के विरोध में नहीं निकलेगी, क्योंकि जब आप पर वचन के वचन पर रात दिन अध्ययन करेंगे, आप एक वचन को पढ़ेंगे और उस पर अध्ययन करते मनन करते रहेंगे जब तक कि दर्शन आपके सामने खुलकर नहीं आता है, और तब आप उस बात को उस परमेश्वर के वचन को अच्छी रीति से जानते हैं, तब आप उसको जानते हैं। और तब आपके पास जो भी सवाल आते हैं तब आप उस सवालों को परमेश्वर के वचन से अच्छी रीति से उनका जवाब दे सकते हैं, क्योंकि बाइबल कहती है कि इसलिए जो कुछ उसमें लिखा है उसके अनुसार करने की तू चौकसी करे, कि उस वचन का जो अध्ययन करे जब तक कि वो वचन जो है आपके हृदय की पटल पर न लिखा जाए। क्योंकि बाइबल तब कहती है कि तब, क्योंकि ऐसा ही करने से तेरे सब काम सफल होंगे, और तब तू जो है प्रभावशाली होगा। इसलिए बहुत से सेवक जो इस सेवकाई में प्रभावशाली नहीं है क्योंकि वे रात दिन वचन का अध्ययन नहीं करते हैं। क्योंकि परमेश्वर के द्वारा बुलाए गए व्यक्ति वचन के साथ नजर आते हैं। आमीन। उस संदेश में कि परमेश्वर के कार्य क्या है, केवल व्यक्ति ही जो वचन के साथ जो खड़ा होता है,
इस बात को ध्यान दीजिए कि कैसे अपने आप को उसमें इस्तेमाल करना, ये एक चाबी है। वो जो सबसे महान जो दान नबी के पास था वो ये था कि अपने आप को उसके लिए कैसे सौंपना है, इस बात को जानते हुए कि अपने आप को उसको कैसे सौंपना है। और कुछ जो लोग हैं कलीसिया में बैठे होते हैं और कुछ जो है वो प्रचार सुनने के लिए अपने आप को सौंपते हैं और कुछ जो है वो शिक्षा देने की बातों के लिए अपने आप को सौंप सकते हैं और कुछ जो है भविष्यवाणी करने के लिए और कुछ जो है अन्य दानों के लिए अपने आप को दे सकते हैं। इसलिए कि सारे जो दान है वो एक तरीके नहीं होंगे, वे एक साथ एक तरीके नहीं हो सकते हैं। पॉल ने ऐसा ही कहा कि वे क्योंकि हर एक व्यक्ति जो है बुलाया गया और मसीह की कलीसिया में उसे रखा गया एक उद्देश्य के लिए। और यदि आप उस बात को जान ले कि परमेश्वर उसे कितने अच्छे रीति से कौन सी बात में इस्तेमाल कर सकता है और यदि उस बात को जानकर वो अपने आप को उसी के लिए सौंप देता है तो वो प्रभावशाली होगा। आमीन। इसलिए आप इस बात को देखिए, इस सेवकाई को समझने के लिए ये मूल जो है सिद्धांतिक बुनियादी बातें हैं। और उस संदेश से लेना चाहता हूँ कि परमेश्वर जो है न्याय को बिना चेतावनी दिए बगैर नहीं बुलाता है। 1963 का संदेश। और यही वो स्थान है जहां पर हम जो है सेवकाई के विभिन्न चरित्रों को समझते हैं, पहचानते हैं। आप कलीसिया में देखते हैं कि एक चरवाहा है और वो चरवाह जो है एक विशेष व्यक्ति है। और उसको ऐसा बनाया गया है कि वो लोगों की जो जो बातें हैं उसको सहन कर सकता है क्योंकि वो सारे बोझ को सहने वाला व्यक्ति है। वो जो उस समूह का जो है वो बैल है। और इस चरित्र को देखिए जो चरवाहे की जो सेवकाई है उसका क्या चरित्र है। और वो व्यक्ति है जो वहां पर बैठकर जब किसी व्यक्ति को किसी के विरोध में कुछ बातें यदि हो तो और उस दो परिवार के साथ बैठकर और दोनों में से किसी का भी पक्ष न लेते हुए और उन दोनों की बातों को हटाते हुए फिर से उसी मधुरता में एक साथ ला सके। और वह एक चरवाहा है और वो जानता है कि चीजों को कैसे अच्छे से ख्याल उसका रखना चाहिए। एक चरवाहे की जो चरित्र है आप जानते हैं कि आप कुछ भी करके जो है एक चरवाहे के हृदय को तैयार नहीं कर सकते। और थियोलॉजी की जो पाठशाला है वो चरवाहे के हृदय को नहीं बना सकती। आपको उसके साथ आपका जन्म होना चाहिए। और ये जो चरवाहे की सेवकाई है वो भेड़ों से प्रेम करती है। और वो जानता है कि जिनसे मैं प्रेम करता हूं उनकी उलाहना भी करता हूं और ताड़ना भी करता हूं। आमीन।
क्योंकि इब्रानी की किताब इसके सातवां अध्याय में इसके इस किताब के पैराग्राफ 282 में और कलीसिया का संपूर्ण जो अधिकार है वो पास्टर है, चरवाहा है। और बाकी जो सेवकाई के जो विभिन्न अंग है वो उस पास्टर के अधीनता में चलते हैं। वे अपने आप को उस चरवाहे के लिए नम्र बना नहीं बना रहे हैं, वे अपने आप को वचन के प्रति नम्र बनाते हैं। लेकिन कलीसिया की जो संपूर्ण जो अधिकार है वो चरवाहा है की है। इसको बाइबल में पढ़िए, देखिए कि क्या ये बाइबल का प्रबंध नहीं है। ये बिल्कुल सच है कि प्राचीनों के ऊपर और कोई नहीं है। और ये जो है बड़ी ही सख्त भाषा है। और परमेश्वर ने इन बातों को वहां पर रखा गया है ताकि कलीसिया में जो है प्रबंध हो सके। आमीन। और उसी 63 के संदेश में कि बगैर चेतावनी के परमेश्वर किसी व्यक्ति को न्याय में नहीं बुलाता है। और 105 उसके पैराग्राफ में और जो प्रचार करने वाला है वो एक विशेष व्यक्ति है। वो व्यक्ति है जो आग के गोले के समान धधकता हुआ है। वो एक शहर में दौड़ते हुए जाकर उस अपने संदेश को प्रचार करता है और वहां से निकलकर वो कहीं और स्थान में जाता है। देख लीजिए कि वो एक विशेष व्यक्ति है। वो प्रचार करने वाला जो इवेंजलिस्ट है वो शांत नहीं बैठ सकता। वो जो है पश्चाताप उत्पन्न करने वाला संदेश को प्रचार करता है कि वो जो पाप का मनुष्य है उसके अंदर वो प्रायश्चित को उत्पन्न करे। ये जो एवेंजेलिस्ट प्रचार करने वाला व्यक्ति जो है आपका एक सामरी व्यक्ति है, उत्तम सामरी व्यक्ति है। वो जो अपने आप को जो है सड़कों पर दे देता है। और जब वो याजक जो है वो घायल व्यक्ति के पास से होते हुए गुजरता गया, गुजर के आगे बढ़ा और जो लेवी भी था वो भी उसके पास से गुजर के आगे चला गया। लेकिन जो इवेंजलिस्ट था, प्रचार करने वाला, वो सीधे वहीं पर गया जहां वो व्यक्ति था। और हो सकता है कि वो मानसिक उसका संतुलन बिगड़ा हुआ व्यक्ति हो सकता है। वो हो सकता है कि बीमारी हालत से वो घायल हुआ व्यक्ति हो। और हो सकता है कि वो इस बुरी हालत में पीटा गया हो। और लेकिन जो प्रचार करने वाला है जो उस जो अवस्था है उससे जो है वो घबराता नहीं है और वो उस व्यक्ति के उस वातावरण में सीधे चला जाता है। उसके पास वो है जो उस व्यक्ति की जो आवश्यकता के अनुसार वो उसे दे सकता है। वो जो है ऐसी परमेश्वर की उस बातों से भरा हुआ व्यक्ति है।
और वो जो है उन बातों को अपनी सामर्थ्य से उस आगे ले जाता है और वो उस सराय तक उसको ले जाता है, वो जो कि कलीसिया है, और तब वो व्यक्ति को जो सराय के जो मालिक है उसके हाथों में उसे सौंप देता है, जो कि वो अच्छा लोकल चरवाहा है उस कलीसिया का। आमीन। और तब उस सराय के मालिक के हाथों में उसे सौंप देता है। और देखिए प्रचारक करने वाले व्यक्ति ने अपना काम को उसे कर लिया है और उसने अपने दान के परिमाण के अनुसार अपने काम को पूरा कर दिया। आमीन। और तब जो है चरवाहा जो है उस व्यक्ति की मदद करता है ताकि उसको सीधे छुटकारे की संपूर्णता तक उसे ले सके, ले जा सके। और तब उस देह में उस स्थान पर रखता है जहां पर होकर वो देह की उन्नति कर सके। हर एक सदस्य जो कलीसिया में जन्म लेता है वो कलीसिया के लिए एक साधन है। और 106 पैराग्राफ में शिक्षक जो है एक विशेष व्यक्ति है। वो जो परमेश्वर की अभिषेक में होकर बैठता है और वो वचन को लेकर पवित्र आत्मा के जरिए उसे सही सही जगह पर रख सकता है। और या जबकि प्रचारक और प्रचार करने वाला या चरवाहा दोनों में से कोई भी उस काम को कभी नहीं कर सकता। लेकिन अब जो समस्या ये है कि जो प्रचार करने वाला है वो जो है चरवाहे के काम को करना चाहता है। और प्रचार करने वाले के जो वरदान है उसको चरवाहे के द्वारा पहचानना चाहिए और उसे अपने स्थान पर रखना चाहिए। और वो जो प्रचार करने वाला है वो उस स्थान से अपने कार्य को कर रहा है। और बहुत से सेवक जो है शिक्षक भी बनना चाहते हैं, शिक्षक वो नहीं है जो कि केवल फलक पर कुछ लिखकर या फिर ऐसे कुछ प्रेजेंटेशन के जरिए उस अपनी बातों को अपने संदेश को बता सकता है। हमारा प्रभु यीशु मसीह जो है अब तक सबसे बढ़िया जो है शिक्षक रह चुका है। उसने जो है दृष्टांतों में सिखाया। और उसने जो है इस सेवकाई में जो है लिखकर भी उस बातों को सिखाया। और जब वो रेत में लिख रहा था, और जब वो न्यायियों के जरिए उस स्त्री को जिसको पाप करते हुए पकड़ा गया था, और उसने जो है उस रेगिस्तान में जिस बात को लिखा, हम उस बात को रेगिस्तान उस रेत में क्या लिखा नहीं जानते, फिर भी हम उसे सबसे इस समय के महान शिक्षक समझते हैं। जो लोग शिक्षक बनना चाहते हैं
that the pastor or the evangelist, neither of them could compare with him. वे इसलिए शिक्षक बनना चाहते हैं क्योंकि वे उस बात को देखते हैं जो नबी ने कहा है कि चरवाहा और प्रचारक उस वचन को जो नहीं खोल सकते उसको शिक्षक खोल के बता सकता है और यही समझ उससे वो चरवाहे के ऊपर अपने आप को समझते हैं। आप ध्यान दीजिए कि ये जो वरदान है जो एक दूसरे के अधीनता में है यदि रोमी 12:3 को देखते हैं तो उसमें यही लिखा है कि हम एक दूसरे को जो अपने से बेहतर अच्छा समझे मैं उन्हीं बातों को बता रहा हूं जिसको मैंने व्यक्तिगत अनुभव किया है ये जिन बातों को मैं बता रहा हूं इनको केवल मैंने बाइबल में और संदेश में केवल पाया नहीं है और इन सब बातों को मैं पहले ही अपने अनुभव में इसे अनुभव किया हूं अपने जीवन में आमीन। तो फिर से हम उसी 107 पैराग्राफ की ओर जाते हुए उसी संदेश में कि परमेश्वर किसी व्यक्ति को न्याय में चेतावनी दिए बगैर नहीं बुलाता है और उसका 107 पैराग्राफ और हम वहां पर देखते हैं कि प्रेरित ये जो एक विशेष व्यक्ति है वो जो प्रबंध के अनुसार रखने वाला व्यक्ति है प्रेरित जो है कलीसिया को उस प्रबंध में रखता है क्या यही बात घटित हुई जब पहली कलीसिया पृथ्वी पर जन्म ली थी और जब संपूर्ण अधिकार जो है उस चरवाहे के हाथ में सौंपा गया था और जब सर्पवंश कलीसिया के अंदर आ गया और तब परमेश्वर जो है उस सेवकाई में उतर कर आया ताकि कलीसिया को फिर से सुव्यवस्थित कर सके उसने जो है आदम से उसका जो सरत्व है उसको नहीं ले लिया उसने केवल उस समझ को प्रदान की कि कैसे कलीसिया को फिर से अपने स्थान में लाना चाहिए ये वो व्यक्ति है जो प्रेरित है जो परमेश्वर की ओर से भेजा गया ताकि कलीसिया को सुव्यवस्थित कर सके क्योंकि हम देखते हैं कि परमेश्वर प्रबंध का परमेश्वर है और मुझे जो है ये सौभाग्य मिला कि उस कुछ प्रेरितों की उन सेवकाई को कार्य में होते हुए मैं देख सकूं और मैंने एक व्यक्ति को देखा जैसे भाई रोशन है भाई रोशन मसीह ताकि आप जान सके कि मैं किसके बारे में बात कर रहा हूं ये वो व्यक्ति है जिसको मैंने देखा है कि जो कलीसिया को भारत में जो स्थापित करता हुआ और कलीसिया को प्रस्थापित करने में और सुव्यवस्थित करने में मदद कर रहा है और लोकल जो सेवकों को पहचान कर उनको उठा रहा है और जैसे फिर वो सेवकाई जो है परिपक्वता में आती है तब उनको संपूर्ण अधिकार उनके हाथों में सौंप देता है उस वहां के लोकल चरवाहे के हाथ में
लेकिन फिर भी इन दोनों के बीच में जो आत्मिक पिता है और आत्मिक पुत्र है, इन दोनों के बीच में संबंध बना हुआ है, और यही वो जो है मसीह की देह में जो है मधुरता को बनाए रखती है। भाई मैनी पलट्रा जो है फिलीपींस में, उनके सेवकाई में भी इन बातों को घटित होते हुए मैंने देखा है। और भाई आइजैक को मैंने चेन्नई में देखा है इन बातों को पूरा करते हुए। परमेश्वर की महिमा हो। और मैं इन बातों को जानता हूं क्योंकि मैंने इसे पूरा होते हुए देखा है। मैं इस बातों को जो है अपने व्यक्तिगत अनुभव के जरिए बता रहा हूं। 108 पैराग्राफ। भविष्यद्वक्ता जो है एक विशेष व्यक्ति है, और भविष्यद्वक्ता ये वो व्यक्ति है जिसके पास परमेश्वर का वचन आता है, क्योंकि उस भविष्यद्वक्ता को इसी प्रकार से बनाया हुआ है। क्योंकि वो जो उसके जो शुद्धि जो विचार है और बेशुद्ध, ये दोनों एक ही समान इस प्रकार से है कि उसको स्वप्न देखने के लिए सोने की जरूरत नहीं पड़ती। वो उस बातों को देख सकता है जब वो जागता हुआ रहता है। और ये वो बात है जो परमेश्वर को करनी होती है, और वो देखता है कि क्या घटित हो रहा है। भविष्यद्वक्ता जो है होने वाली बातों को पहले ही देख लेता है, वे बातें जो आने वाली है। वो परमेश्वर के क्रोध के कटोरे को इससे पहले कि वो भर जाए उसे पहले ही देख लेता है। वो यहोवा यूं फरमाता है ऐसे कह सकता है, ओ परमेश्वर इस शहर को नष्ट करेगा यदि तुम पश्चाताप न करो तो। क्यों? क्योंकि वो एक उकाब है। वो ऊंचाई पर उड़ता है और वो वहां ऊंचाई से उस पार देख सकता है कि किस प्रकार वो क्रोध का कटोरा उंडेला जा रहा है। आमीन। और हम जो है यहाँ पर जो नबी की जो चरित्र है उसके बारे में बातें कर रहे हैं, और ये वो जो बातें है नबी जिसकी ओर देख रहे हैं, वो यहाँ पे जो बातें घटित हो रही है उसकी ओर नहीं देखता है, लेकिन जो आगे को हो रही है उन बातों को देखता है। लेकिन जो चरवाहे की सेवकाई है वो यहाँ पर आसपास की बातों पर ध्यान दे रही है। आमीन। नबी कहते हैं कि वो आ रहा है। वो कहते हैं कि वो इतना ऊंचाई तक जा सकता है जहां तक कि वो उसकी छाया को देख सकता है। वो कहते हैं कि वो संसार जो है अंधकार और घोर अंधकार होगा। नबी की जो है भविष्यद्वक्ता की चरित्र, और जितने भी ये सेवकाई के जो सेवकाई में जो सेवक है वे सभी वचन के साथ होंगे, और जिस प्रकार वरदानों ने उनको रखा है उस स्थान के लिए वो अपने आप को समर्पण करेंगे। और इस और इन सारे पदों की जो व्यक्ति जो
कार्य करने की जो तरीके है उसके उसमें मैं बंद करने से पहले इन बातों को बताना चाहता हूं। और हम इस बात को बताना चाहते हैं और चरवा जो है कलीसिया के अंदर संपूर्ण अधिकार उसके हाथ में है और इस बात को उसे जानना है कि वो चुना हुआ बीज उसके क्षेत्र में कहां पर उसे मिल सकता है। कैसे वो चरवाहा यीशु ने उस बीज को पाया? बाइबल कहती है कि उसने अपने चेलों को उनके नाम से बुलाया, उनके नाम को वो जो किताब में थे वो पहले से जानता था। आमीन। उसे जो है सात मोहरों की किताब को खुलने के बाद उसके नामों को जानने की जरूरत नहीं थी। उसने उन हरेक को उनके नाम से बुलाया। और यहुन्ना इसके चौथा अध्याय में कि उसको सामरिया में होकर गुजरना आवश्यक था। क्यों? क्योंकि वहां पर एक सामरी स्त्री थी, एक वेश्या जो स्त्री वहां पर थी, उसका नाम उस किताब में था। और इसलिए यीशु मसीह को जो है चेलों को रोटी लाने के लिए भेजना पड़ा और क्योंकि वे जो है बहुत ही रूढ़िवादी थे, कट्टरपंथी थे, और वे जो है इस प्रचार करने की जो सेवकाई है उस सेवकाई को वे समझ नहीं पाते और अंत समय की जो प्रचार कार्य जो है उसको वो नहीं समझ पाते कि एक वेश्या के साथ सहभागिता हो रही थी। इसलिए उन्होंने उसको वहां रोटी लाने के लिए भेज दिया और वो स्त्री से बात ही करता तब तक बातें करता जब तक कि उसकी आत्मा को नहीं खो पा लेता और तब वो अपने आप को उस पर प्रकट करता है कि वो कौन है। आमीन। और तब वो जो है अपने संस्थागत के घड़ों को वहीं पर छोड़ देती है और वो शहर में दौड़ती है ताकि वहां पर जाकर अंतिम समय के कुछ प्रचार कार्यों को कर सके। आकर उस बातों को देखिए कि मैंने जो जीवन में काम किए थे उन सभी बातों को इस व्यक्ति ने बताया, क्या ये मसीहा नहीं है? तो जो चरवाहे की सेवकाई है वो ये है कि उस किताब में जिनके नाम है उन नामों को खोजने की जो तकनीक को समझना और जब वो अपने साधनों को एकत्र करता है और साधनों को एकत्र करने के बाद उस चरवाहे को इस बात को जानना है कि उनके चरित्र के अनुसार कैसे उनकी सेवकाई को पहचान सके और तब उस देह के अंदर उनको पहचान कर उनको उस स्थान पर रखना है। और इस बात को व्याख्या करने के लिए हमारे पास वचन है, यहोशू इसकी 14वां अध्याय और उसके पहले पद से हम पढ़ेंगे। जो जो भाग इसराइलियों ने कानान देश में पाए जिन्हें एलियाजर याजक और नून के पुत्र यहोशू
और इसराइली गोत्र के पूर्वजों के घराने के मुख्य मुख्य पुरुषों ने उनको दिए हुए ये है, उनको जो दिए थे वे ये है। अब इस बात को ध्यान दीजिए, यहाँ पर वो किस बात को किस बात से वो उसका संबंध है। इसराइल के जो लोग थे वो प्रतिज्ञा के हुए देश में आए थे, और अब जो वो सेवा कार्य जो है, सेवकाई जो है, उनको अपने मूल जो प्रतिज्ञा के हुए स्थान में ला सके, और जो इफिस जो है वो यहोशू के साथ समांतरण में चलता है, और यहोशू जो है पवित्र आत्मा का प्रतीक है, आमीन, और वो लोगों को जो है पवित्र आत्मा के जरिए जो है अपने अपने स्थानों पर रखना। और यही केवल पवित्र आत्मा का केवल कार्य नहीं है, ये केवल यहोशू नहीं है जो उनको अपने स्थान पर रख रहा है, इसमें जो है एलियाजर जो याजक है उसका भी काम है, क्योंकि याजक के पास उरीम और थुमीम थे, और उरीम और थुमीम ये परख परखने की बात है। और यहां पर एलियाजर जो याजक है उसकी सेवकाई है, और हर एक गोत्र के पूर्वजों के घराने के मुख्य पुरुष भी वहां पर है। और ये जो हर एक घराने के मुख्य है जो उनके घरानों के बच्चों के दानों को समझते हैं, और ये जो है यहोशू जो पवित्र आत्मा है उसके साथ मिलकर, और ये मिलकर जो है उन बच्चों को जो है अपने उस भूमि में रख रहे थे अपने स्थान पर। और आइए दो पद को पढ़ते हैं, और ये जो चिट्ठी डालने के जरिए उनको जो है वो और जो आगे यहोवा ने मूसा के द्वारा 9.5 गोत्रों के लिए दी थी उनके अनुसार उनके भाग चिट्ठी डाल कर दिए गए। ये चिट्ठी डालना क्या है? ये एक प्रमाण है, परिमाण है, क्योंकि परमेश्वर ने इसराइल के लिए वो सारी भूमि दी थी, लेकिन कलीसिया जो है परिपक्वता के उस स्थान में आ गई थी जहां पर वो जानती है कि वो दुल्हन है, और दुल्हन को जो है वो और बड़े कामों को करना है, लेकिन उस बड़े कामों में से कौन सा भाग है जो मैं कर रहा हूं। फिर वो जो देश का जो जमीन का जो भाग है वो सिर्फ एक उसी उस गोत्रों को दिया नहीं था, लेकिन उस उनको सभी को अपने उस मूल स्थान पे आना था। इसीलिए हम देखते हैं कि चरवाहे की सेवकाई जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि कलीसिया जो है अपने चरवाहे से ऊपर नहीं उठ सकती, उससे ऊंचा या उससे ज्यादा नहीं। और जो चरवाह को जो है प्रेम के साथ उस स्थान पर आने की जरूरत है जहां पर वो हर एक को अपने अपने स्थान पर रख सके। ओ, ये बहुत ही बड़ी जिम्मेदारी है। आमीन। और यदि हम ध्यान दीजिए इस बात को कि यदि हम प्रतीक के रूप में हमारे परमेश्वर को जब वो पृथ्वी पर था उस बातों को यदि लेते हैं, चरवाहा को जो है अपने चेलों को नाम लेकर बुलाना पड़ा,
और उससे जो है अपने चेलों को जो है प्रशिक्षण देना पड़ा सेवकाई के लिए. आमीन. और पहला जो भाग है जो मुझे लगता है कि जो सेवकाई के जो दान वरदान है उसको पहचानना, और उसके बाद जो है जैसे 12 चेलों को प्रशिक्षण दिया गया और उनको जो है हर दिन की जो जीवन के द्वारा प्रशिक्षण दिया गया था, और उनको जो है उस लोकल जो काम करने का क्षेत्र है उसमें उनको अनुभव उनको दिया गया. और ये जो कलीसिया है ये जो पहले से ही शुरू से आरंभ से ही एक अलौकिक कलीसिया नहीं थी. और उस बात को ध्यान दीजिए कि यीशु के चेले कहां से आए. परमेश्वर की उस कलीसिया को देखिए और उन साधनों की ओर ध्यान दीजिए जो उसके पास थे एक कलीसिया के अंतर्गत. और उसके पास जक्कई के जैसे जो है एक व्यावसायिक व्यक्ति एक सदस्य के रूप में थे जो कि चुंगी लेने वाला व्यक्ति था, जो कि उस चुंगी लेने वाले और अंधे लूड़े लंगड़े और वेश्या ऐसे सदस्य थे. और उनके पास जो है मछुआरे भी थे और जूते बनाने वाले और परिश्रम करने वाले लोग, और ऐसे गरीब लोग जो अपने लिए एक भेड़ को भी बलिदान करने के लिए नहीं ला सकते थे. और जब परमेश्वर आपको बुलाता है तो परमेश्वर जो है अच्छे व्यक्तियों को वहां पर उन्होंने उसने आपको बुलाया. और तब परमेश्वर यीशु मसीह को इन्हीं समूहों को लेकर ऐसे तैयार करना पड़ा जो उसने दृश्य में देखा था उस आयाम में, और उसको बेडोल अवस्था को लेकर उसे आदन की वाटिका में बदलना था. और उस कलीसिया के अंदर जो पद थे उनके अंदर उस अपने दर्शन को प्रकट कर रहा था. और उसके लिए भी हमारे पास परमेश्वर के वचन है. और जबकि मूसा नबी को जो है दृश्य से हटाया गया तब यहोशू को वो आज्ञा दी, और तब यहोशू को बुलाया गया, और यहोशू को वो दर्शन मिलता है कि कलीसिया को प्रतिज्ञा किए हुए देश में ले जाने का. लेकिन ये एक व्यक्ति की सेवकाई नहीं थी केवल, और परमेश्वर ने उस कलीसिया के अंदर सारे साधनों को रखा था, और यहोशू को जो है उस समूह को जो उस टीम को इस प्रकार से बनाना था जो कि कोई भी ऐसी विरोध की बातों को सामना करने के लिए तैयार हो, और वो विश्वास की एकता में उनको लाए और परमेश्वर के सिद्ध मनुष्य के डील डोल की उसमें उनको आगे बढ़ाते जाए. और यहोशू इसके पहले अध्याय के 10 पद में क्या करता है इस बात को ध्यान दीजिए. तब यहोशू ने प्रजा के सरदारों को यह आज्ञा दी कहते हुए, उसके कलीसिया में जो विभिन्न सेवकाई को पहचाने गए लोग थे उसके साथ उसकी एक विशेष संगति थी, so
और उसको जो दर्शन के द्वारा परमेश्वर ने जो बातें दिखाई थी उस बातों को वो उन व्यक्तियों पर बता रहा था ताकि वे उस दर्शन को समझकर काम कर सके। छावनी में इधर उधर जाकर प्रजा के लोगों को यह आज्ञा दो कि अपने अपने लिए भोजन तैयार कर रखो, क्योंकि तीन दिन के भीतर तुमको इस यार्दन के पार उतरकर उस देश को अपने अधिकार में लेने के लिए जाना है जिसे तुम्हारा परमेश्वर यहोवा तुम्हारे अधिकार में देने वाला है। और इस बात को ध्यान दीजिए कि कैसे वो कलीसिया के अंदर जो पदों में सेवकाई में थे उनको तैयार कर रहा है ताकि वे अपने स्थान पर रखे जाए। ये तो केवल तब तक शिक्षा है जब तक कि वे पदों में जो सेवकाई कर रहे हैं वे अपना काम को पूरा नहीं करते। और इसके बाद जो हम यहोशू इसका तीसरा अध्याय के पहले पद में जाते हैं, और यहोशू सवेरे उठा और सभी इसराइलियों को साथ ले शित्तीम से कूच कर यार्दन के किनारे आया और वे पार उतरने से पहले वहीं टिक गए। और तीन दिन के बाद सरदारों ने छावनी के बीच जाकर प्रजा के लोगों को यह आज्ञा दी, जब तुमको अपने परमेश्वर यहोवा की वाचा का संदूक और उससे उठाए हुए लेवीय याजक भी देख पड़े, तब अपने स्थान से कुछ करके उसके पीछे पीछे चलना। तब अब जो है वो प्राचीन जो कलीसिया के अंदर थे उन्होंने उस दर्शन को समझ लिया था और अब ये इस दर्शन को समझने के बाद वे कलीसिया में लोगों को बता रहे थे ताकि लोग समझ सके कि कैसे चलना है। और जब लोग उस दर्शन को पकड़ते हैं और तब जो कलीसिया है प्रबंध में होकर उस प्रतिज्ञा की वे देश में आगे बढ़ती है। आमीन। यही ये काम है जो चरवाहा करता है कि कलीसिया के अंदर जो पद में है सेवकाई में उनको सिखाता है। ये जो है पहचानना और परखना और उन साधनों का सही इस्तेमाल करने को दिखाता है। ये जो है कलीसिया एक साथ आकर उस परिपक्वता में जा रही है। और क्या आप इस बात पर ध्यान दिए कि यही चेले थे जो कि प्रेरित और शिक्षक आगे को बन गए? और कलीसिया जो है जैसी जरूरत थी वैसे ही अपने अंदर से उस सेवा कार्य में सेवकाई को पैदा कर रही थी। उनको जरूरत नहीं थी कि कोई अमेरिका से आए। कलीसिया जो है सेवकाई को अपने अंदर से जन्म दे रही थी। यही समस्या है और यही समस्या है कि चरवाहे की सेवकाई के द्वारा दूसरी सेवकाई को उठाया नहीं जा रहा है। कुछ समय जैसे कि चरवाहा सुलेमान, वो देखता है कि यहोवा जो है बहुत ही काम करने वाला एक ऐसा एक व्यक्ति है। नहीं, वो यहोवा नहीं हो सकता है शायद।
और परमेश्वर ने कहा था कि 10 गोत्र जो है उसके हाथों में दे दिए जाएंगे और सुलेमान जो है उसको 2 को अपने पास रखने वाला था, लेकिन आत्मा जो है सुलेमान पर उतर आई और ऐसे जो परिश्रम करने वाले व्यक्तियों को कलीसिया के अंदर उभारा और जो सुलेमान चरवा जो है उनको कलीसिया से बाहर भगाता है और वे जो वो वरदान है मिस्र में दौड़ दौड़ कर चले जाते हैं और तब ये जो परिश्रम करने वाले व्यक्ति हैं मिस्र में जाकर सीखते हैं इसके बजाय कि वे अपने मूल स्थान प्रज्ञा के देश में रहकर सीखे, क्योंकि वो मिस्र में सीख कर आया, इसलिए जब मिस्र से आता है तो मिस्र की थियोलॉजी को लेकर आता है, शिक्षा को लेकर आता है। और यही बात है कि सेवकाई के जरिए उलझने सेवकाई में आती है और सेवकाई जो है बहुत ही ऐसी उलझन भरी हो जाती है। और यीशु मसीह दिखा रहे थे कि सेवकाई जो है सेवा कार्य जो है कलीसिया के अंदर ही उभरने चाहिए और यीशु यहां पर अपने चेलों को सिखा रहा है वे उनको दिखा रहा था कि वो जो सेवा करने का जो कार्य है वो कहां पर है और सबसे पहला सेवा करने का जो क्षेत्र है वो आमेन। और जब आप मत्ती इसके 10 अध्याय से पढ़ते हैं और उसने 12 चेलों को जो है अशुद्ध आत्माओं पर अधिकार दिया कि सब प्रकार की बीमारी और सब प्रकार की दुर्बलताओं को दूर करे, क्योंकि इससे पहले कि बीज को आप बोए आपको जमीन को तैयार करना पड़ता है और ये भूमि को तैयार करने का जो कार्य था वो ये था कि दुष्ट आत्मा अशुद्ध आत्माओं को निकालना और दुर्बलताओं को बीमारियों को दूर करना। और नबी कहता है कि ये जो है एक ये मछली को पकड़ने का जो चारा था और जब मछली आती है तो वो फिर वो हुक उसे पकड़ लेती है, क्योंकि सेवकाई को सेवकों को इस बात को जानना है कि कैसे कार्य करना है, उनके पास काम करने का एक सिद्धांत होना चाहिए। और यहां पर देखिए 5 पद में कि 12 चेलों को जो है उनको जो है अधिकार दिया गया था सेवकाई में जाने के लिए, उनको कहा गया था कि अन्य जाति की ओर न जाना और सामरियों की किसी नगर में प्रवेश नहीं करना। वो उनको जो उनका सेवा करने का जो क्षेत्र है वो दिखा रहा था, परंतु इसराइल के घराने ही की खोई हुई भेड़ों के पास जाना, ये उनका जो लोकल प्रशिक्षण केंद्र था क्षेत्र था। और बीमारों को चंगा करो, मरहियों को जिलाओ, कोड़ियों को शुद्ध करो, दुष्ट आत्माओं को निकालो, तुमको सेहत में पाया है सेहत में दो, मार्ग के लिए ना झोली रखो ना दो कुर्ते, आपको जो है कोई मिशनरी की ऐसे रुपयों की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपको जो है बदले हुए लोगों को खरीदना नहीं पड़ेगा,
आप वहां पर इसलिए है कि जो किताब में जो नाम लिखे गए हैं उनको खोजने के लिए आपको जो है इस रास्ते में यात्रा में बड़ी थैला या रखने की जरूरत नहीं है। ये जो एक सामान्य काम है। और आप जो है मार्ग के लिए दो कुर्ते न लेना और दो ना जूते लेना। आमीन। वो इस बात को उनको दिखा रहा था कि कार्य क्षेत्र में कैसे तैयारी के साथ जाना है। और जब चेलों ने उस सही कामों को देखा क्योंकि ये चेले जो थे उस पिता के आत्मिक पुत्र थे और वे उस कार्य क्षेत्र में जाकर इसी सिद्धांतों को लागू कर रहे थे और वहां पर फिर कुछ बदले हुए लोग उनको मिले। आमीन। और इसके बाद हम जो है लूक की किताब इसका पहला अध्याय के 10 पद को हम देखते हैं। और वहां पर जो है 70 चेले जो है दो दो करके भेजे जा रहे हैं। लूका इसका 10 अध्याय। ये कहां जा रहे हैं? और वो उन जगह पर जा रहे थे जब हर एक जगह पर जहां वो आप जाने पर था। क्या इस बातों को आप पकड़ पाए? अब तक उनको पवित्र आत्मा नहीं मिली थी। यहां पर ये पवित्र आत्मा के बगैर काम कर रहे थे लेकिन ये उस व्यक्ति जिसके पास पवित्र आत्मा था उसके निर्देशन के अनुसार काम कर रहे थे। यदि उनके अंदर पवित्र आत्मा नहीं था तो वे खुद से इस काम को नहीं कर सकते थे। लेकिन यीशु यहां पर उनको बता रहा है उन जगह नगर और जगह पर जाना जहां पर वो आप जाने पर था। आमीन। और ये क्या था? ये पवित्र आत्मा के जरिए जो है मार्ग को तैयार करना था उस व्यक्ति के लिए जिसके अंदर पवित्र आत्मा है। और यीशु मसीह ने चेलों से कहा कि इससे तुम बढ़कर काम करोगे क्योंकि मैं अपने पिता के पास जाता हूं। और ये बहुत से काम ये थे कि उस देह के अंदर वो क्षमता होगी जो इस कामों को कर सके। नबी कहते कि क्या एक व्यक्ति ये काम को कर सकता है? वो कहता है कि हाँ हाँ एक पवित्र आत्मा से भरा हुआ व्यक्ति कर सकता है। और वो काम यह है कि एक अनंत जीवन एक किसी व्यक्ति को देना। एक विश्वासी वो है जिसका नाम मेमने की जीवन की पुस्तक में लिखा गया है। और यहां पे एक अलौकिक ऐसा एक भाग था जो 70 को भी पूरा करना था। और उनको उस जगह को खोजना था जहां पर वो जा सके। और इस बातों को यीशु ने उनको कैसे सिखाया? इस बात को बताते हुए कि ये काम को कैसे करना है। आमीन। और वो जैसे उस गुलर के पेड़ के नीचे खड़ा था और यीशु है जो सारे अपनी उस निमंत्रण को रखता है और उस पेड़ पर जो जक्कई बैठा था उसको उसके साथ भी उसका जो मुलाकात थी।
और उस पेड़ के पास जाकर उसने ऊपर देखा और जकई को वहां से नीचे बुलाया। और ये वो व्यावसायिक व्यक्ति था जिसका नाम उस किताब में था। और ये जो चरवा है जो अपने लोकल उस कलिसा में उस साधनों को खोज रहा है, और जो चेले थे उस अपने पदों पर इस बातों को जो समझ रहे थे, और इसी बात को फिर से वो दोहरा रहे थे। और पहली बार जब वो उस क्षेत्र सेवकाई क्षेत्र में गए तो 12 थे, और दूसरी बार जब गए तब वो 70 थे। तो ये 12 ने कलीसिया में और भी साधनों को लाने में सहायता की। और ये 70 जो है, मुझे नहीं लगता कि ऐसे प्रशिक्षित थे कि, और ये 70 जो है उस ऊपरी कोठरी में 120 में बदल गए। वे उस सेवकाई के जो वरदानों से भरे हुए थे। और उन सेवकाई के वरदानों को जिसने पहचाना था, परखा था, उसके लिए वो पास्टर यीशु जो है, चरवा यीशु एक विशेष ध्यान वहां पर दे रहा था उनके लिए। वो जो है पत्रस, योहन्ना और याकूब को एक विशेष उनको शिक्षा दे रहा था, क्योंकि ये जो है उनके चरित्र से दिखाई पड़ता है कि एक विशेष सेवकाई जो उनके पास थी, क्योंकि वरदान जो है उस चरित्र के द्वारा प्रकट किए जाते हैं। उसने पत्रस को प्रशिक्षण दिया कि कैसे उसकी सेवकाई के अलौकिक उस भाग में प्रवेश करके पानी पर चल सके। आमीन। उसने चेलों को इस बात का प्रशिक्षण दिया कि जब वे जहाज में थे और तूफान आया और यीशु उनके साथ उस नाव में था, और वो एक तूफान को वहां पर ले आता है। और कुछ ऐसे वहां पर भाई लोग थे जो कि जवानी से ही मछुआरे थे, और जबकि वचन उनके नाव में था फिर भी ओ कलीसिया के अंदर डर उत्पन्न हुआ, क्योंकि वो जो तूफान था वो उनके विश्वास को परख रहा था। और ये जो लोग थे नाव में चिल्ला रहे थे, जाकर यीशु को उठाओ, और क्या तू इस बात को नहीं ध्यान देता कि हम नाश होने वाले हैं। और जब मैं बालक था तो बालकों के समान बात करता था और भाई को बालकों के समान समझता था। और यीशु उन चेलों के पास देखता है और उन्हें फटकारता है, और तूफान की तरफ देखता है और वचन को कहता है और कहता है कि तूफान शांत हो जाए। और वे सीख रहे थे कि तूफान को कैसे शांत करना है। आमीन। और पत्रस, याकूब, योहन्ना जो है रूपांतर वाले पहाड़ में उनको ले यीशु ले जाता है, और उस पर उनको उस बात को सिखाया जा रहा था कि भावी घर कैसा होगा और जो ये पृथ्वी के शरीर कैसे होंगे और महिमा महिमा में शरीर कैसे होंगे। आमीन।
और पृथ्वी के घर देह और स्वर्गीय देह कैसी होगी, और उनके पास जो है वहां पर दूसरे आगमन की एक झलक उनको दिखाई दी। और पत्रस को ये जो शिक्षा का जो भाग है उसे समझ में नहीं आया, और वो मंदिर में जब चल रहा था और उस समय इस बात को जब वो नहीं समझा तब वो आसमान से एक आवाज आई और वहां पर वो परमेश्वर जो उनको लेपालकपन के बारे में सिखा रहा था, सिर्फ आत्मा के पुत्र ही नहीं बल्कि लेकिन लेपालक परमेश्वर के पुत्र। और वो उनको जो है उन चेलों को यार की घर तक ले गया क्योंकि वहां पर उसको दिखाना था कि मृत से कैसे एक मृतकों को कैसे जिलाना है, कैसे उस वातावरण को निर्माण करना है, कैसे उस अविश्वासी को वहां से हटा देना है, और कैसे विश्वास आशा और प्रेम के साथ वहां पर आना है, और उस स्थान में जो है उस प्राण को कैसे खोजना है और कैसे उसको फिर से वापस लाना है, और कैसे यायर की जो बेटी को फिर से वापस लाना है। और इन सब बातों के जरिए परमेश्वर जो अपने कलीसिया में जो पदों पर है उनको प्रशिक्षण दे रहा था। मैं इस बात पर जोर दे रहा हूं जो चरवाहे की जो जिम्मेदारी है उस पद पर। और आप जो देखते हैं कि यूहन्ना जब परमेश्वर की गोद में जो लेटा था वो कब उकाब जो है मेमने पर लेटा हुआ था। आमीन। क्योंकि ऐसा कुछ यूहन्ना के अंदर था जो कि बाहर निकलने की उसको आवश्यकता थी। और ये भविष्यवक्ताओं की शिक्षा और थियोलॉजी की जो अध्ययन की जरूरत नहीं थी, और ये तो केवल प्रतिदिन का जीवन, प्रतिदिन का अनुभव और विभिन्न परीक्षाएं थी। ये सारी चीजें उनके लिए एक प्रशिक्षण का जो भूमि थी। और जैसे कि उखा जो यहुन्ना है, यीशु जो मेमने की छाती पर जो सो रहा था, लेटा हुआ था, और वो जो है दूसरे चेलों के जैसा नहीं था जो कह रहे थे क्या मैं वो चेला हूं जो यहुन्ना कहता परमेश्वर प्रभु वो कौन है। आमीन। और परमेश्वर वहां पर जो है अधर्म के जो भेद को वहां पर प्रकट कर रहा था, वो उस नाश होने वाले पुत्र को वहां पर प्रकट कर रहा था, विनाश के पुत्र को, वहां पर वो कलीसिया के अंदर ख्रिस्त विरोधी आत्मा को पहचान रहा था। फिर भी उसी यहूदा को उसने प्रभु भोज दिया और उसके पैरों को धोया। ये वो चरवाहा है जो पूरी समझ के साथ काम कर रहा है और सिद्ध विश्वास के साथ, सिद्ध प्रेम। और ये जो चेले हैं अपने पिता के कार्यों से सीख रहे थे। परमेश्वर की महिमा हो। और जब वो परिपक्वता में आते हैं
और जब उस कार्य क्षेत्र की उस पाठ को सीख गए तब यीशु मसीह जो है उनके कार्य क्षेत्र को बदल देता है। और तब मत्ती 28 में वो कहता है कि जाकर सारे जगत में सुसमाचार प्रचार करो और उन्हें पिता और पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम से बपतिस्मा दो। परमेश्वर की स्तुति हो। और अब जो है वो सेवा कार्य जो है वो बदल गया था। वो कह रहा है कि जिस तरीके से मैंने आपको सिखाया है उसी तरीके से आपको जाकर लोगों को सिखाना है। और इसलिए ये भाइयों जो विशेष करके पत्रस याकूब यूहन्ना वे जो है परमेश्वर के पहले आत्मा के पुत्र थे और वे जो है चरवाहे की शिक्षा के अंतर्गत होते हुए पांच प्रकार की सेवकाई कार्य कर रही थी। और उसके बाद वैसे ही क्रम में होते हुए आगे बढ़ी जैसे परमेश्वर और आदम के बीच में थी और जैसे यीशु और उनके चेलों के बीच में थी। उसी शिक्षा को और उसी बातों को उसी की नकल करते हुए वे आगे बढ़ाते जा रहे थे। और अब जो है सेवकाई की परिपक्वता है और यहाँ पर अब ये सेवक थे जो अपनी सेवकाई को पहचान गए थे और इस बात को जान गए कि वे कहाँ पर प्रभावशाली ज्यादा हो सकते हैं। मेरे आखिरी के जो कुछ बातें हैं और पहला पत्रस इसका पहले अध्याय के पहले पद और पत्रस यहाँ पर जो है मसीह के परिमाण को समझ सकता है और विश्वास के परिमाण को वो समझ सकता है। और वो कहता है कि पत्रस की ओर से जो यीशु मसीह का प्रेरित है यहां पर वो है अपनी सेवकाई को वो जानता है। वो जानता है कि उसकी सेवकाई कहां पर प्रभावशाली होगी। उन प्रदेशियों के नाम जो पुंतुस गलथिया कुपुदिकिया आसिया और बिथुनिया में तितर बितर होकर रहते हैं। ये वो पिता का जो है आत्मिक पुत्र है। उसी बात को फिर से दोहराते हुए उसी प्रक्रिया को और परमेश्वर के लिए आत्मिक पुत्र को उभारते हुए और कलीसिया को प्रस्तावित करते हुए और एक लोकल जो है चरवाहे को वहां पर प्रस्तावित करते हुए ताकि उसको जो है संपूर्ण अधिकार उसके हाथों में सौंप सके। लेकिन ये सब करते हुए भी अपने जो आत्मिक पुत्र है उसके साथ आत्मिक सहभागिता रखते हुए और वो जो है उस आत्मिक जो चलवा है अपनी आत्मिक सेवकाई में जो उभरते हुए उसको लेकर आ रहा है। और याकूब इसका पहला अध्याय के पहले पद में परमेश्वर की और प्रभु यीशु मसीह के दास याकूब की ओर से और यहाँ पर आप देखिए कि वो उसका जो पद है यीशु मसीह का छोटा भाई करके इस्तेमाल नहीं करता है
लेकिन याकूब के पास वो अनुभव था उसी घर में बढ़ते हुए जिस घर में वचन था, और ये इतना नम्र है कि वो अपने अपनी पहचान परमेश्वर का सेवक बोल के दास बोलकर दिखा रहा है, और वो अपने से दूसरों को अच्छा समझ रहा है। और वो कहता है कि याकूब जो परमेश्वर का दास है और मेरा जो बड़ा भाई है यीशु मसीह, ऐसा नहीं कहा कि मेरा बड़ा भाई यीशु मसीह, लेकिन कहा प्रभु यीशु मसीह। और वो क्योंकि वो जानता था कि ये भाई से भी मेरा जो है बढ़कर है, ये तो है परमेश्वर जो एनमोर्फे हुआ है। आमीन। ये तो वो राजा थियोफानी है जो प्रभु यीशु मसीह है, और अब वो इस बात को जान गया कि उसकी सेवा कार्य कहां पर ज्यादा प्रभावशाली होगी। उन 12 गोत्र की ओर जो तितर बितर होकर रहते हैं, और मैं इस बात को आपको ध्यान देने की बताना चाह रहा हूं कि जितने भी सेवा कार्य में जो सेवकाई कर रहे थे वे एक दूसरे के ऊपर कदम को नहीं रख रहे थे, ना एक दूसरे के खिलाफ नजर आ रहे थे। क्योंकि जब आपके पास कलीसिया का कार्य होगा तब आपके पास राजनीति बंधन भी होंगे, जब आपके पास देह का काम होगा और जब देह का काम होगा तब वहां पर कोई राजनीति से क्षेत्र नहीं होंगे। एक जो है बीज को खोजता है, दूसरा उसको पानी देता है। आमीन। एक जो है कलीसिया को प्रस्थापित करता है और दूसरा जो है उस वचन उसी वचन के भाग से उसे पूरा करता है। और ये तो सातवीं मोहरी है जो बढ़ोतरी को कलीसिया में लाती है। परमेश्वर की महिमा हो। और यूहन्ना जो है दूसरे यूहन्ना की पत्री इसका पहले अध्याय के पहले पद में कहता है, मुझ प्राचीन की ओर से उस चुनी हुई महिला के लिए ये सेवकाई और वो सेवकाई क्षेत्र जिनसे मैं सच्चा प्रेम रखता हूं, और केवल मैं ही नहीं वरन वे सब भी प्रेम रखते जो सत्य को जानते हैं। और एक और पॉल, और हम कल जो है पॉल को उठाएंगे और इसी बात को देखेंगे कि कैसे ये प्रक्रिया फिर से दोहराई गई। रोमी 11 इसका 13 पद में, और मैं तुम अन्य जातियों से ये बातें कहता हूं। रोमी 11 इसका 13 पद, इसकी सेवकाई कहां पर है? अन्य जातियों में, यहीं पर वो ज्यादा प्रभावशाली रहा। जबकि मैं अन्य जातियों के लिए प्रेरित हूं। आमेन। तो मैं अपनी सेवा की बड़ाई करता हूं। अब
आप इस परमेश्वर के आत्मिक पुत्रों को देख लीजिए उसी प्रक्रिया को फिर से दोहराते हुए जब वो परमेश्वर के काम को कार्य क्षेत्र में प्रस्थापित करने के लिए आगे बढ़ रहे थे। और अब ये जो है पांच प्रकार की सेवकाई का बुनियादी संदेश है। और आज जो है हम रात को इतना ही देख सकते हैं। और मैं जानता हूं भाइयों मैंने आपको बहुत देर तक रखा है। और मैं इस विषय को तब तक नहीं छोड़ना चाहता था जब तक मैं इसे ठीक रीति से आपके बीच में नहीं रख सकूं। मैंने जैसे पहले आपको बताया कि मैं झूठी शिक्षा और झूठा सिद्धांत को सिखाने वाला यहाँ पर नहीं था। मैं आपको वचन के अंदर की जो सही नमूना है उसको दिखाना चाह रहा था। वचन से कुछ नमूनों को लेते हुए और संदेश के अंदर उन्हीं सब बातों की उस सही चरित्र को पहचानते हुए और कुछ ऐसे और पांच प्रकार की सेवकाई के कुछ चरित्रों को और उसके विभिन्न बातों को यहां पर आपके सामने रखते हुए लेकिन मैंने इस बात पर जोर दिया कि चरवाहे की जो जिम्मेदारी की जो सेवकाई है ताकि वे और भी सेवकाई को अपने बीच में उनको उभारे और उनको जो है सेवकाई क्षेत्र में भेजे। परमेश्वर की स्तुति हो आपकी धीरज के लिए प्रभु आपको बहुत आशीष दे। और यहाँ पर आज कुछ बोला गया है मुझे आशा है कि जो आज इस सभा का जो मूल विषय है उसके लिए आपको समझने में मदद करे। इससे पहले कि मैं इसे भाई सैमुएल के हाथ में सभा को सौंपूं आइए हम अपने सर को झुकाएं। अनुग्रहकारी पिता कृपया करके आप जिस शब्द को बोला गया उसे आप ले और जिस वचन के सिद्धांत जो वचन में लिखे गए उन बातों को कोई ना कोई उसे पकड़े और हो सके कि यहां में से कोई सेवक अपने आप को उस शीशे में देखे और कह सके कि मां मैं वो हूं और हो सके कि हम अपनी जिम्मेदारी को इसमें देखें विशेष करके ऐसे समय में जबकि हम पाए जाते हैं और एक समय था कि जब गहरे जल पर घोर अंधकार था और आज संसार जो है ऐसे ही समय में पाया जाता है। ओ जो समुद्र की जो लहर है और तूफान है जो गरज रहा है और मनुष्य के हृदय जो है डर से भयभीत हो गए हैं लेकिन मैं प्रभु आपका धन्यवाद देता हूं कि हम जो है ऐसे प्रशिक्षित किए हुए हैं वो सात मोहर के द्वारा ही जो कि हमारे विश्वास को उठाए ये ऐसा हमको बनाता है कि परमेश्वर की जो आत्मा है वो हम पर आए ओ भक्ति और भाईचारे की प्रीति हमारे अंदर से फिर से दिखाई दे सके
और दिव्य प्रेम, ये जो सबसे एक महान हथियार है, हालेलुया, और ये महान दिव्य प्रेम ने हमारे हृदय और हमारे जीवनों में घर बनाया है, ताकि हम पवित्र आत्मा के द्वारा परमेश्वर के वचन को सही सही जगह पर उसे बांट सकते हैं, और मैं प्रभु प्रार्थना करता हूं कि पवित्र आत्मा वो छन्नी हो बोलने वाले और सुनने वाले के बीच में, और वो जो छन्नी और जो पवित्र आत्मा की पवित्र व्यक्ति की जो उस स्वाद को हमें दे सके, प्रभु इस बातों को हम मांगते हैं आपके सामने, और जिस बातों को हमने सुना है हो सके प्रभु वो कलीसिया की देह के उन्नति का कारण हो सके, आपके नाम के निमित्त और आपके महिमा के लिए मैं सारी बातों को आपके हाथों में सौंपता हूँ, ओ जो हमारा एक विश्वास योग्य रचयिता है, इस सारी बातों को मांगते हुए और प्रभु यीशु मसीह के अद्भुत और प्रेमी नाम में मांगते हुए, आमीन और आमीन। प्रभु को यीशु मसीह के धन्यवाद हो, भाई सैमुएल धन्यवाद। Amen. Thank you, brother. Malcolm. भाई मेलकम आपको धन्यवाद। That was a wonderful foundation. ये बहुत ही अच्छी बुनियाद थी। Oh my! If the foundation is taken so much time, then the main subject, how much time it will take? यदि बुनियाद के लिए ही इतना वक्त लिया गया है, तो मूल विषय कितना समय लेगा? I know it's a big subject. मैं जानता हूँ कि ये बहुत बड़ा विषय है, which needs so much time to elaborate it. कि इसके लिए ज़्यादा वक्त लगता है समझाने के लिए. Really, we heard a wonderful explanation of the fivefold ministry today. हम पांच प्रकार की सेवकाई का जो विश्लेषण हमने बहुत अच्छे से सुना आज. I feel many of the doubts are cleared as of now. मुझे ऐसा लगता है कि बहुत से जो सवाल थे, संदेह थे, वो सुलझ गए हैं. Mostly all of the doubts and the misunderstandings will be cleared. और कल जो है बहुत से ऐसे बचे हुए संदेह या वो सुलझ जाएंगे. Thank you very much, brother Malcolm. भाई मेलकम बहुत धन्यवाद. And may the Lord bless you for your labor. और आपके परिश्रम के लिए प्रभु आपको बहुत आशीष दे. I know it's early morning for you there. मैं जानता हूँ अभी सुबह बड़ी भोर है आपके यहाँ पर. We're sorry to give you the trouble like that, but it's a wonderful time we had just now. हम इस बात के लिए क्षमा चाहते हैं कि हमने आपको जो तकलीफ दी है, लेकिन हमारे हमने बहुत ही अच्छा समय बिताया. We're supporting you there all this time in all this midnight. और हम उस बहन को भी सराहना करते हैं जो आपके आपकी साथ दे रही है और आपकी मदद कर रही है. The Lord bless your heart, my dear brother Malcolm. मालकम भाई, परमेश्वर आपके हृदय को आशीषित करे. And we believe that the Lord will use you powerfully when tomorrow. हम विश्वास करते हैं कि परमेश्वर आपको बहुतायत से कल जो है इस्तेमाल करेगा. हम प्रार्थना में होंगे कल की सभा के लिए. And thank you very much. For the time you have taken now. इस समय के लिए बहुत बहुत धन्यवाद. Of course, the little more time has taken, my dear friends. बेशक थोड़ा ज्यादा वक्त but the time हुआ है. Which is taken is not sufficient for that subject. लेकिन जो समय लिया गया वो पर्याप्त नहीं था जिस विषय हमने लिया उस विषय के लिए. Because Malcolm has, I already told you, he has a tremendous experience. In the missionary works or in the fivefold ministry works. पांच प्रकार की सेवकाई और मिशनरी कार्य क्षेत्र में भाई मेलकम के पास बहुत ज्यादा अनुभव है. Many countries going throughout the world and doing the
missionary works, establishing many churches. और मैंने देखा है भाई को बहुत से देशों में जाकर और बहुत सी कलीसिया को स्थापित करते हुए परफेक्ट ऑर्डर और उनको जो है सही प्रबंध में आगे बढ़ाते हुए डूइंग द मिनिस्ट्री सिंपली इज नॉट ओके बट डूइंग इट इन अ परफेक्ट वे इज ओके और सेवका करना ठीक है लेकिन एक सही रीति से करना एक और बात है गॉड ब्लेस यू ऑल माय डियर ब्रदर्स सभी मेरे भाइयों प्रभु आपको आशीष दे We will have one more feast tomorrow again. कल से फिर से एक भोज होगा. Hope you all enjoyed the table of the Lord. आशा है कि आपने परमेश्वर के मेज पर आशीष हैं. And we love to see you all again tomorrow, 7 PM Indian time. कल फिर से हम 7 बजे आपको भेंट करने के लिए आनंदित होंगे. Come with a prayer. प्रार्थना के साथ आइए. So that the Lord will speak to us again. और परमेश्वर आपसे बातें करे जैसे हम सुनेंगे एंड ब्रदर्स समबडी इज आस्किंग मी ऑन माय व्हाट्सएप मेनी ऑफ द ब्रदर दैट दे आर नॉट एबल टू हियर द साउंड प्रॉपर्ली बहुत से भाई लोग मुझे व्हाट्सएप पे बोल रहे थे कि वे आवाज सुन नहीं पा रहे थे ठीक से सो फ्रॉम आवर एंड इट्स ओके हमारी ओर से ये सब ठीक था वी आर डूइंग एवरीथिंग परफेक्ट सारी बातों को ठीक ठाक हम कर रहे थे परमेश्वर के अनुग्रह से बट यू हैव टू See your cell phone signal, full strength signal somewhere and sit over there. और आपके मोबाइल के जो है सिग्नल को देखना है कि जहाँ पर you can move somewhere and look for the full strength, then you will hear the messages properly. ऐसे स्थान पर आप जा सकते हैं जहाँ पर आपको सिग्नल ठीक ठाक है वहाँ पे आप परमेश्वर के वचन को साफ साफ सुन सकते हैं. The Lord bless you all. परमेश्वर आपको आशीष दे. And we will close the meeting with a prayer. और हम सभा को जो प्रार्थना के साथ समाप्त करें आवर प्रीशियस ब्रदर पास्टर इयान फ्रॉम फिलीपींस इज हियर विद अस और हमारे बहुमूल्य भाई इयान जो फिलीपींस से हमारे बीच में है यहाँ पर पास्टर इयान हमारे साथ यहाँ पर है विल क्लोज अ मीटिंग विद अ प्रेयर और हम सभा को प्रार्थना के साथ समाप्त करेंगे Brother Ian, my brother, are you there? Yeah. Yes, my brother. Yeah. Fine. God bless you, brother. Yeah. भाई प्रभु आपको आशीष दे. We heard a wonderful message from Brother Malcolm. हमने बहुत ही अद्भुत संदेश भाई मालकम से सुना और आइए हम प्रार्थना के साथ समाप्त करें. Lord Jesus, we are so thankful, Lord. प्रभु यीशु हम इस संदेश के लिए बहुत ही आनंदित है जो हमने आप सुना आपके बहुमूल्य सेवक मालकम के जरिए जो काम आपने 5 प्रकार की सेवकाई के लिए सौंपा है वो महान काम जो उसके उनके जरिए आप करना चाह रहे और हम जानते हैं कि आप उनके होकर ये काम को कर रहे हैं प्रभु हम धन्यवाद देते हैं उस बुद्धि के लिए जो आपने हमें दी है समझ के लिए ताकि हम इस कार्य को करें आपके मर्जी अनुसार कर सके और हम आपके वचन पर रात दिन अध्ययन करते हुए और उसी सिद्धांत में पाते हुए जो वचन में दिए गए हमारे लिए पिता हम आपको धन्यवाद देते हैं इस सहभागिता के लिए हम धन्यवाद देते हैं हमारे बहुमूल्य भाई मेलकम के लिए जिन्होंने 5 प्रकार की सेवकाई की कुछ बातों को छुआ और हमें जो है स्पष्ट समझ दी और बहुत सी संदेह को दूर करते हुए जो कि कुछ व्यक्तियों को उलझन में डाल रहे थे ताकि हम इस बातों को देख सके कि हमारा काम कैसे करना है प्रभु हम धन्यवाद देते कि हम आशीषित हुए हैं विशेष करके भारत में जो आपके सेवक हैं और मैं धन्यवाद देता हूँ कि उस कबूतर की अगुवाई हो रही है हमारा जो है इस संसार से जाना बहुत ही करीब है और मैं धन्यवाद देता हूँ कि प्रभु आप अपने सेवकों को इस्तेमाल कर रहे हैं उस आखिरी बुलाने वाली समय में
where the seeds are. पवित्र आत्मा जो है सेवकों को अगुवाई कर रही है ताकि उन्हें तैयार करे और प्रस्तापित करे ताकि वो स्वर्ग ग्रहण की स्थिति में पाए जाए और जो अनुवाद करने वाले भी है और प्रभु आपके वचन ही उनको उस आयाम में उठाए जहाँ पर आप चाहते हैं। ये सारी बातें तैयारी है मेरे प्रभु, उस बातें जो भविष्यवाणी में जो पूरी होनी है उसके लिए हम धन्यवाद देते हैं उन बातों के लिए। हम उन सभी बातों से हमें लाभ मिल रहा है। हम सारी आदर और महिमा आपके बहुमूल्य नाम यीशु मसीह में हमारे परमेश्वर के देना चाहते हैं। आमीन। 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 थैंक यू ब्रदर इयान। गॉड ब्लेस यू ब्रदर। गॉड ब्लेस यू। इट्स गुड टू बी हियर। Thank you very much. And may the grace of the Lord be with us all. परमेश्वर के अनुग्रह आप सबके साथ रहे। And see you all tomorrow 7 p.m. sharp. कल फिर से हम 7 बजे मिलेंगे। And God bless you all. 7 बजे परमेश्वर आपको आशीष दे। The meeting is closed. We can leave now. सभा समाप्त हुई है, आप लोग स्थान को छोड़ सकते हैं। Hallelujah. God bless you all. Good night, everyone. We're just closing. Thank you. God bless you all. Shalom.